Good evening, my dear friends. I am really elated to invite you all for today's session on know before you make a protocol. As the caption suggests, it is so important to get clarity and confidence before you treat a patient. Today we have Amit sir, our beloved faculty, Professor Chanchal Agarwal ji from Calcutta. Now, extending a hearty welcome to Professor Chanchal ji on behalf of all of you. Namaste, welcome. Namaste, sir. Namaste to every one of you, and wish you all a very, very happy new year. Remembering our parents, remembering our guru, and receiving their energy. We start to discuss. Okay. Today's class, what, when, and how before we make a protocol. We are always interested in making a protocol. Who is not interested in protocol? Is there anyone who is not interested in protocol? Everyone is interested in protocol, right? This is the aim. This is a motto of acupressure. We should know all the protocols, right? And that is why AcuGyan is wonderful mode of giving you the guidance, what protocol to be used, which protocol to be used, when to be used. Everything is given there, right? But let us think one step ahead. Ek step aage ka sochenge. Kya sochenge? Everyone has protocol, and all the books have all the protocols, right? Aap dawa ki dukaan mein khade hain, और आप देख रहे हैं सामने दवाइयां ही दवाइयां हैं, बट आप क्या यूज कर सकते हैं उन दवाइयों को अगर आपको ये ही नहीं पता है कि कौन सी दवा किसको देनी है और कब देनी है? बोलो, इसीलिए तो पढ़ाई की जाती है MBBS की, अदरवाइज हम भी डॉक्टर हो जाते. सो दिस इज द रीजन दिस क्लास हैज बीन केप्ट फॉर यू ऑल, सो दैट वी अंडरस्टैंड विच प्रोटोकॉल टू यूज, व्हेन टू यूज, एंड हाउ टू यूज फॉर अ पेशेंट. सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. You're understanding my point. So only knowing a protocol for a particular disease is not important. किसी को सर में दर्द हुआ, सीधा क्वेश्चन आ जाता है, फॉर एग्जाम्पल, give me protocol for headache. अरे, protocol for headache is not important until and unless we understand why the headache is there. What do you want to treat? You want, when we are treating through acupressure, are we treating the ailment? First understand. This is the base of acupressure. This base is not clear with many of us. When we are treating through acupressure, are we treating ailment or are we treating the root cause of a disease? What are you interested in? Ailment or root cause? How many of you are interested in ailment, treating the ailment? How many of you are interested in treating the root cause of the ailment? So every one of you have raised their hand to understand कि करना क्या है. पेशेंट आए तो या तो सीधा ये करो कि आपके पास में लिस्ट ऑफ डिजीजेस हैं एंड ऑल द डिजीजेस हैव देयर प्रोटोकॉल रिटन डिसाइडेड. यू ओपन द बुक, फाइंड आउट द प्रोटोकॉल एंड गिव इट टू द पेशेंट. और खेमका सर कहते थे कि थेरेपिस्ट तो सब बनेंगे, अच्छा थेरेपिस्ट वो होगा जो रूट कॉज का ट्रीटमेंट करेगा. नाउ अब यू हैव टू चूज, यू वॉन्ट टू बी अ थेरेपिस्ट और यू वॉन्ट टू बी अ गुड थेरेपिस्ट. दिस इज अ डिफरेंस बिटवीन द टू. और मैं तो चाहती हूँ जितने लोग यहाँ जुड़े हैं सारे के सारे गुड थेरेपिस्ट बने. नाउ गुड थेरेपिस्ट कैसे बनेंगे? जब हम रूट कॉज को समझेंगे. नाउ रूट कॉज को कब समझेंगे? जब हम पेशेंट से बात करेंगे. सो दिस इज द टॉपिक ऑफ टूडे, वॉट, वेन एंड हाउ बिफोर यू मेक अ और चूज अ प्रोटोकॉल. ठीक है. सो अगर आपके पास में कहीं भी नोट कॉपी है या डायरी लेकर बैठे हैं ना, उसमें लिखते जाएंगे जो बातें मैं लिखूंगी. सो हमने हमारा टॉपिक क्या है? बिफोर यू मेक अ प्रोटोकॉल. आपको प्रोटोकॉल बनाना है. प्रोटोकॉल कैसे बनाना है ये आज का टॉपिक नहीं है. इट्स अ वेरी गुड टॉपिक. प्रोटोकॉल बनाते कैसे हैं?
लेकिन ये आज का टॉपिक नहीं है, आज इससे पहले की प्रिलिमिनरी क्लास कर रहे हैं, ये भूमिका है, उसके बाद आप जाओगे कि प्रोटोकॉल कैसे बनाना है, लेकिन ये भूमिका इतनी इंपॉर्टेंट है कि आपको ये समझाएगी, आपको ये बताएगी कि पेशेंट है क्या, पेशेंट की प्रॉब्लम क्या है। एंड यू विल बी सरप्राइज कि अगर आज की क्लास आपने अच्छी से अटेंड कर ली तो आपके बहुत सारे पेशेंट्स बहुत इजीली ठीक हो जाएंगे। तो इसमें हमने तीन क्वेश्चन रखे, कौन से तीन क्वेश्चन थे, एक था व्हेन, एक था हाउ और एक था व्हाट। व्हेन, हाउ एंड व्हाट बिफोर यू मेक अ प्रोटोकॉल। अब ये तीन वर्ड ही क्यों चुने, सबसे पहली बात है पेशेंट आपके सामने आ गया, ठीक है, इमेजिन करते जाइए, जैसे जैसे बोलते जाऊं वैसे वैसे इमेजिन करते जाइए, आपके सामने एक पेशेंट आकर बैठ। अब आप क्या करते हैं, सबसे पहले क्या करेंगे, तीन चीजें करेंगे, क्या करेंगे, एक है नेम, जो भी आप डायरी या नोटबुक या नोटपैड लेकर बैठेंगे ना, सबसे पहले पेशेंट आएगा उसका नाम लिखेंगे, सो एक्स वाई जेड वॉट एवर द नेम ऑफ द पेशेंट इज, यू राइट डाउन द नेम ऑफ द पेशेंट, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, विदाउट नोइंग द नेम ऑफ द पेशेंट यू विल नॉट स्टार्ट ट्रीटमेंट, है ना। आपने देखा ना डॉक्टर भी क्या करते हैं, सबसे पहले नाम पूछता है, सेकेंड इज एज, उसकी एज पूछेंगे, एज क्या है। अब जब पूछेंगे ना, देखिए इट इज ऑल्सो वेरी इंटरेस्टिंग, इसको हैबिट में लाइएगा, करिएगा, जब आप एज पूछेंगे ना हमेशा उससे पहले एज गेस करिएगा अपने मन में, दिस इज हाउ यू आर इम्प्रूविंग योर सबकॉन्शियस माइंड, आप अपने पावर को बढ़ा रहे हो, गेस करना कि उसकी एज क्या लग रही है, और हर बार नोट डाउन करना, सोचना दिमाग में कि आपने एज को ठीक गेस किया है या गलत गेस किया है, करेक्ट। एंड आफ्टर सम टाइम यू विल सी कि समझ लो कोई पेशेंट आपके सामने आया और आपने उसकी एज गेस की 35, लेकिन उसकी एक्चुअल एज है 30 या 25, आपने एज क्या गेस की थी, 35। तो आप देखोगे ये जो 10 साल या 5 साल का जो अंतर है ना, ये उसने कमाया है, कमाया है मतलब आप बोलोगे ये तो मेरी भी गलती हो सकती है, हाँ बिल्कुल हो सकती है, लेकिन विद टाइम थोड़े समय के एक्सपीरियंस के बाद आप इसको महसूस करना शुरू करोगे कि उसने जो 10 साल की उम्र बढ़ी हुई आपको दिख रही है, वो 10 साल उसकी लाइफस्टाइल के कारण। तो एक तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि उसकी लाइफस्टाइल कैसी है, बहुत छोटी सी बात है लेकिन कितनी इंपॉर्टेंट बात है, समझ लो उसने अपनी एज बताई है 35 और आपको लग रहा था वो 30 इयर्स तक का होगा, तो 5 साल क्या है उसने कमाए हैं अपनी गुड लाइफस्टाइल से, और 35 का आपको लग रहा है 40-45 का है, तो 5 साल उसने गंवाए हैं अपनी लाइफस्टाइल के कारण। तो पहले तो यही आपकी डायग्नोसिस हो जाएगी कि वो जो बंदा आपके सामने बैठा है उसकी लाइफस्टाइल कैसी है, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, एज, ठीक है। थर्ड इज डेट, टू नोट डाउन पेशेंट कब आया है, उसका रिकॉर्ड रखने के लिए डेट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये तीन फैक्टर्स हो गए, नाउ वी स्टार्ट विद द क्वेश्चंस, ठीक है। हमने क्या बोला था, पहला क्वेश्चन हमने क्या बोला, व्हेन, व्हेन का मतलब क्या हुआ, व्हेन टू स्पीक का क्या होगा, मीनिंग ही क्या बात हुआ, इस बात का क्या मतलब हुआ, व्हेन टू स्पीक, कब बात करेंगे, अरे जब मानो तब बात करेंगे, ऐसा नहीं है, कब बात करेंगे। ऑलवेज रिमेंबर व्हेन द पेशेंट कम्स टू यू, दो केस होंगे, या तो आप घर वाले किसी व्यक्ति को देख रहे हो और द पेशेंट इज कमिंग समवेयर फ्रॉम आउटसाइड, बाहर से कहीं से आ रहा है, घर का बंदा है तो ठीक है जब भी बात करें आप तो उसके लिए अवेलेबल हो, लेकिन इफ द पेशेंट इज कमिंग फ्रॉम आउटसाइड समवेयर, हमेशा उसे 5-7 मिनट समय देंगे, समय देंगे इन द सेंस आस्क द पेशेंट टू सिट डाउन फॉर सम टाइम, व्हाई, सो दैट द ब्लड प्रेशर गोज टू नॉर्मल, द पल्स रेट गोज टू नॉर्मल, द पर्सन इज लेस एंग्शियस एंड मोर काम, यू आर अंडरस्टैंडिंग माई पॉइंट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। जब वो शांत होगा, उसका फिजिकली जब उसकी बॉडी शांत होगी, देन द पेशेंट विल गिव यू बेटर रिस्पॉन्स टू वॉट एवर इंटरेक्शन यू आर डूइंग। पेशेंट आया भाग भाग के आया, उसे आना था 4:30 बजे, बज गए उसको 5, ऑलरेडी एंग्जाइटी का लेवल बहुत हाई है, घबराया हुआ होगा, है ना। सो ऑलवेज आस्क द पेशेंट टू रेस्ट, आप बोलिए बैठ जाइए आराम से 5-7 मिनट वेट करिए, उसके बाद फिर बात करते, या उसे बैठ कर रिंग करने बोलिए या थंब पैड करने बोलिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। So this is when to talk, when the patient is calm, less anxious. Not
immediately after coming. विजिट करने के तुरंत बाद उसे कभी भी इंटरेक्शन या क्वेरीज मत शुरू करिए. दो चार मिनट, पांच मिनट का ही टाइम दीजिए, बट दीजिए थोड़ा सा टाइम. ओके, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. दिस इज व्हेन. सेकंड क्वेरी शुड बी हाउ. हाउ टू स्पीक. हाउ टू स्पीक इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एंड दिस इज नॉट समथिंग आर्टिफिशियल. दिस इज This should be from within. How to speak? Speak like a mother. माँ की तरह बात करेंगे. हाँ, ऐसा नहीं है, दिखावटी की करनी नहीं बोल रही हूँ. पेशेंट आपके सामने आया है, पहली बात तो आपके ऊपर बहुत बड़ा एहसान है. क्यों एहसान है? अगर देखिए, आप डॉक्टर की डिग्री लेकर बैठे हैं और फिर अगर पेशेंट को देख रहे हैं तो एक अलग बात है. बट अगर आप डॉक्टर की डिग्री लिए नहीं बैठे हैं एंड द पेशेंट इज कमिंग टू यू, दैट मींस अ पर्सन हैज अ लॉट ऑफ फेथ ऑन यू. या तो थेरेपी में फेथ है या आप पर फेथ है. तो क्यों आया आपके पास में? आपके पास कुछ ना कुछ आराम पाने के लिए आया. और आपका फोकस सिर्फ पैसे पर है या आपका फोकस सिर्फ नेम एंड फेम पर है, तो आप उसे फायदा कैसे पहुंचाएंगे? सो पहली बात है, आप उससे बात करेंगे एज अ मदर. मदर की तरह, माँ की तरह. माँ कैसे बात करती है? माँ का फोकस क्या होता है? माँ का फोकस होता है कि बच्चे की बात सुने. सो मोस्ट इंपॉर्टेंट इज लिसन टू द प्रॉब्लम. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि बहुत बार हम मिस कर देते हैं. सो लिसनिंग टू द प्रॉब्लम और बातों को सुनना इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जब हम बात को सुनेंगे तो हमें भी नो इंटरप्शन, नो इंटरप्शन. दैट मीन्स जब पेशेंट कुछ बोल रहा है तो कभी भी उसे रोकना नहीं चाहिए. आई गिव यू वन एग्जाम्पल. There is a patient of mine. I'll not name the patient, but अब तो काफी पुरानी हो गई, हो गया डेढ़ दो साल से उसे देख रही हूँ. और first time जब उस patient को देखा था ना, तो मैं थोड़ी irritated हो गई थी, because it was an online consultation. And when she started talking, non-stop she spoke for 15-20 minutes. She was not letting me say anything. She was continuously talking. और 15-20 मिनट तक वो कंटिन्यूअस बोलती रही थी कि मुझे ये प्रॉब्लम है. एंड शी स्टार्टेड विद अ हिस्ट्री विद हर बैकग्राउंड एंड हर फैमिली प्रॉब्लम्स एंड हर फैमिली हिस्ट्री एंड कौन कौन परिवार में है और अब उसे क्या प्रॉब्लम है एंड रिलेटेड नॉट रिलेटेड ऑल द थिंग्स शी टॉक्ड अबाउट फॉर कंटिन्यूअसली 15-20 मिनट्स. और तब मुझे लगा था कि पता नहीं ये इनकी बातें कब खत्म होगी. बट बिलीव मी, 15-20 मिनट के बाद शी टुक अ साई ऑफ रिलीफ एंड शी सेड कि आपसे तो बात करके ही मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, जबकि बातें उन्होंने की थी, मैंने कुछ किया नहीं था. सो आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब पेशेंट कुछ बोल रहा है ना, तो उसकी बातों को सुनना है. कैसे सुनना है? माँ के जैसे सुनना है. सो आप जब बातों को सुनेंगे तो पेशेंट की आधी प्रॉब्लम तो तभी खत्म हो जाएगी. सुनने में बड़ा इजी पॉइंट लग रहा है कि बातों को सुनना है, लेकिन आप जब सुनोगे ना, तो बहुत बार आपको उसको रोकने का मन करेगा कि अभी रोक दूं, अभी बीच में कुछ पूछ लूं. नहीं, आप बोलते देना कि जब तक उसका खत्म नहीं हो जाए तब तक बोलते रहना. सो दिस इज सेकेंड पॉइंट. हाउ, हाउ टू स्पीक, ऐसे बात करनी है जैसे माँ बात करती है. एक वर्ड में याद रखना है, माँ की तरह बात करनी है. ठीक है, तीसरा पॉइंट, थर्ड पॉइंट इज व्हाट टू स्पीक. बातें क्या करनी है, क्या बात करें, ये बड़ा डिफिकल्ट है, क्योंकि फोकस हमारा रहता है प्रोटोकॉल पर. प्रोटोकॉल हमें पता है, वो हमें लगा देना है, ये भी पता है, तो हम बात क्या करेंगे. और कई बार होता है कि पता भी है कि बातें करनी है, लेकिन ये नहीं पता है कि क्वेश्चंस क्या पूछेंगे, किस तरीके से पूछेंगे. एम आई ऑडिबल? ओके, ठीक, थैंक यू. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड
इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड व्हाट टू आस्क. सो सबसे पहले हमने क्या किया, पेशेंट आकर बैठा, उसे 2-3 मिनट रेस्ट करने दिया, उसका नाम, उसका एज, डेट एंड कॉन्टैक्ट डिटेल. कॉन्टैक्ट डिटेल इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. ये सब बातें आपने नोट डाउन कर ली. एंड उसके बाद में पहला क्वेश्चन था व्हेन, व्हेन का हो गया रेस्ट करके. दूसरा था हाउ, हाउ मदरली, माँ की तरह, पेशेंट्स के संग में सुनना है उसकी बात. और थर्ड है व्हाट. सो व्हाट टू आस्क, दिस इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. जब हम फॉर्म फिलअप कराते हैं ना, देखिए यहाँ पर मेरा थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है. डिफरेंस ऑफ ओपिनियन का मतलब है, व्हाट इज फॉर्म फिलिंग? फॉर्म फिलिंग इज फिलिंग अप द इंटरेक्शंस विद योर पेशेंट. वॉट एवर यू आर इंटरेक्टिंग, वॉट एवर यू आर आस्किंग, वॉट एवर द पेशेंट इज सेइंग, यू आर फिलिंग इट डाउन इन अ पेपर फॉर्म. एक पेपर के फॉर्म में आपको उन बातों को फिलअप करना है. दैट इज ओके, ठीक है. सो दैट इज फॉर्म फिलअप. नाउ यू कैन डू इट इन अ सर्टेन फॉर्मेट. फॉर्मेट इन द सेंस कि आपने कुछ प्रिंट आउट करवा के रख ली है और उसके अंदर आप फॉर्म को फिलअप कराते हैं. और यू कैन नोट डाउन इन योर डायरी, ठीक है, आपकी ही डायरी में आप नोट डाउन करेंगे. तो इसमें कई जगह पर मेरा मतभेद है. मतभेद इन द सेंस कि कई जगह देखो कि आप फॉर्म फिलअप में अलग अलग तरीके से फॉर्म, बहुत लोगों के बहुत तरीके होते हैं फॉर्म फिलअप करने के. मुझे लगता है फॉर्म फिलअप का सबसे इजीएस्ट एंड सबसे प्रैक्टिकल तरीका है, आप पेशेंट से पहला क्वेश्चन जो इस पॉइंट नंबर 3 के अंडर में आ रहा है करेंगे कि आपकी प्रॉब्लम क्या है. कई बार हम शुरुआत कैसे करते हैं, आप कितना पानी पीते हैं. अच्छा, पेशेंट आके बैठा, नाम पूछा, ये सब पूछा, और उसके बाद में हमारा क्वेश्चन होता है, अच्छा आपको भूख कैसी लगती है, अच्छा आपको टेस्ट में क्या पसंद है, आपको नींद कैसी आती है, आपके कहीं पर दांत में कोई प्रॉब्लम है क्या, इजंट इट. कुछ इस तरीके से क्वेश्चन शुरू कर देते हैं. ये अभी नहीं पूछना. आप सोच कर देखो कि अगर आपको कोई तकलीफ है और आप डॉक्टर को विजिट करते हो, ठीक है, और डॉक्टर आपसे पूछता है कि आपको नींद कैसी आती है, पेट में दर्द हो रहा है आपके, और डॉक्टर पूछता है आपको नींद कैसी आती है, आपका टेस्ट कैसा है, आपको एंगर एंग्जाइटी है क्या, आपका मन क्या करता है, सबसे पहले ये बताने का कि सर मेरे पेट में दर्द है. करेगा कि नहीं करेगा, यस और नो? तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन अंडर पॉइंट नंबर 3, व्हाट टू आस्क, इज व्हाट इज योर एलिमेंट. इररिलेवेंट क्वेश्चंस को, इररिलेवेंट इन द सेंस व्हिच आर रिलेवेंट टू अस बट इररिलेवेंट फॉर द पेशेंट्स, फ्रॉम द पेशेंट्स पर्सपेक्टिव. पेशेंट को नहीं पता है कि हम टेस्ट से उसकी बीमारी का क्या कोरिलेट करेंगे, कैसे एनर्जी निकालेंगे, कलर से हम क्या पता कर लेंगे, पेशेंट को थोड़ी ना पता है. सो व्हाट शुड बी द फर्स्ट क्वेश्चन? फर्स्ट क्वेश्चन शुड बी What is your ailment or discomfort? आपको क्या प्रॉब्लम है, यही हमारा सबसे पहला क्वेश्चन होना चाहिए, ठीक है. और उसे तब तक बोलते देना चाहिए जब तक उसका मन करे, भले ही आपका आधा घंटा खराब हो जाए. वो आपका आधा घंटा खराब नहीं है, वो आपका आधा घंटा का फायदा है. क्यों? क्योंकि जब पेशेंट अपने मन की सारी बात बता देता है ना, तो उसकी आधी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है, करेक्ट ना. सो पहला क्वेश्चन यही होना चाहिए, क्या प्रॉब्लम है आपको. अब पेशेंट जो भी मन में आए ना, वो उसको बोलते देना चाहिए, ठीक है. जब वो बोल रहा है तब उसकी बात को बड़ी ध्यान से सुनना चाहिए एंड नोट डाउन द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स. सो नोट important points like date, duration, acute or chronic, etc. यानी patient ने बताया मुझे तब से हो रहा है, मुझे इतने बार हो चुका है, frequency कितनी बार हो चुका है, ये सब डिपेंड करेगा ना. पेशेंट क्या प्रॉब्लम लेके आया है उसके ऊपर डिपेंड करेगा. बट जो जो की वर्ड्स आपको लगते हैं ना, बड़े इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, ऑलवेज नोट इट डाउन. सो व्हेन द पेशेंट इज टॉकिंग टू यू, द फर्स्ट क्वेश्चन इज योर, फ्रॉम योर साइड, व्हाट इज योर प्रॉब्लम, किस प्रॉब्लम को लेकर आप मेरे पास आए हैं, भले ही आपके लिए वो रूट कॉज हो चाहे नहीं. आई विल गिव यू वन एग्जांपल. सर हमेशा बोलते थे खेमका सर कि अगर पेशेंट 100 बीमारियां बताएं बट क्रैम्प्स बता रहे, तो क्रैम्प इज द रूट कॉज.
ऑलवेज ट्रीट क्रैम्प्स फॉर अदर 99 डिजीजेस. ठीक है, तो आपका इंटरेस्ट तो क्रैम्प में है, लेकिन हो सकता है ना पेशेंट को और 99 प्रॉब्लम्स में ज्यादा तकलीफ हो रही है. सो ऑलवेज आस्क द पेशेंट टू टेल यू ऑल द प्रॉब्लम्स व्हिच ही और शी इज सफरिंग फ्रॉम. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज सम अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट यू शुड आस्क आफ्टर अंडरस्टैंडिंग एंड नोटिंग डाउन द मेन एलिमेंट. अच्छा, इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है. हाँ, कई बार होता है जब पेशेंट कोई ऐसी प्रॉब्लम बताता है जो आपने फर्स्ट टाइम सुनी है, या ऐसी प्रॉब्लम बताता है जिसमें आपको लगता है कि अरे ये तो बड़ा गलत हो गया. सो एक्सप्रेशन क्या होता है, ओ अच्छा, ओ नो, इज इट सो, ओहो, दिस वाज सो बैड, नो, नेवर रिएक्ट लाइक दैट. आप जब डॉक्टर को विजिट करते हो तो आपका एक्सपेक्टेशन क्या होता है कि डॉक्टर आपकी बात को ऐसे सुने एज इफ ही हैज ऑल द सॉल्यूशन. बट अगर डॉक्टर का रिएक्शन ये हो जाए ओ नो सो मच ऑफ हेयर फॉल, तो आपके पहले बात मन में क्या आएगी, अरे डॉक्टर को भी लग रहा है कि ये तो बहुत ज्यादा हो गया, यानी मेरी प्रॉब्लम तो बहुत ज्यादा सीरियस, इजंट इट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हेन यू आर नोटिंग डाउन फॉर एनीथिंग व्हिच इज सरप्राइजिंग फॉर यू और एनीथिंग व्हिच इज अनयूजुअल टू यू, यू शुड नॉट रिएक्ट बैक, वी शुड नॉट रिएक्ट बैक. ठीक है, so that reaction is very important. How you are reacting when the patient is giving you the ailments, list of ailments, and if you are sitting with someone who is assisting you, you should guide the assistant, whoever is there with you. koi hoga agar aapke sang baith ke sun raha hai us baat ko, to never look at patient's face when the patient is giving the explanation. jab patient bata raha hai na, uske face ki taraf nahi dekhna chahiye. पेशेंट आधी बातें बताएगा ही नहीं, क्योंकि उसे लगेगा कि कोई थर्ड पर्सन बैठ के सुन रहा है बातों को. ऐसा बहुत बार होता है, बहुत थेरेपिस्ट के संग होता है, इसलिए मैं बता रही हूँ आपको ये बात कि जब कई थेरेपिस्ट होते हैं जो अपने संग में किसी को असिस्टेंस के लिए लेते हैं, और जो असिस्टेंस असिस्ट करने वाला बंदा है ना, वो पेशेंट के चेहरे पर देखने लग जाता है. उसने कुछ ऐसी बात बताई जो बड़ी अजीब थी, एंड द वॉलंटियर और द असिस्टेंट स्टार्ट्स लुकिंग एट द फेस, ओ ऐसे फेस हो गया. या कई बार होता है आपने कुछ पॉइंट दिया, पेशेंट को दर्द हुआ और सामने बैठा हुआ व्यक्ति बोलता है ओ बहुत जोर से लगी होगी, फीलिंग ऐसी होती है, उसका रिएक्शन ऐसा होता है. ये कभी नहीं करना है. ठीक है, सो योर रिएक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन यू आर ट्रीटिंग अ पेशेंट, व्हेन यू आर टेकिंग द केस हिस्ट्री स्पेसिफिकली. ठीक है, नाउ आफ्टर नोटिंग डाउन द मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट, हाउ टू नोट डाउन द मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट. फॉर एग्जाम्पल, द पेशेंट गेव यू ए A, B, C, D and etc. So many diseases in a list. उसके हिसाब से A, B, C, D, E ये सारी बीमारियां हैं. But you know, जब note down करोगे ना, तभी आपको समझ में calculation में आ जाना चाहिए. For example, patient said कि I feel dizzy hold the day. I feel lazy hold the day. I feel sleepy at times during daytime also. I don't feel energetic. My menstrual cycle is disturbed. Excessive bleeding is there. For example, I'm just giving you an example. But you know, out of all the ailments which the patient has discussed, one very important point is hemoglobin is low. Patient ye bhi bataya mera hemoglobin low. So now mentally you know hemoglobin agar low hai to ye sari problems hoengi. तो हमारे लिए हीमोग्लोबिन लो क्या हो गया, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया. सो व्हाइल नोटिंग डाउन व्हाट यू विल डू, यू विल जस्ट मार्क इट. दैट मींस मेंटली पेशेंट के सामने नहीं लिखना है रूट कॉज डैश देकर हीमोग्लोबिन लो, नहीं. कई चीजें हैं ना जो आपको एब्रीविएशंस में लिखनी पड़ेंगी, सो दैट सामने बैठा हुआ नहीं पढ़ सके उसे. सो व्हेन यू मार्क इट, दैट मींस फॉर यू इट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर आउट ऑफ ऑल विच नीड्स द ट्रीटमेंट. But remember one more thing, when the patient is telling you so many ailments, always ask the patient which problem is giving you the most trouble. For example, uske pairon mein dard hota hai, theek hai, aur usne apni ek problem batai, pain in legs. To aapne jab bataya ki aapne to bahut sari problems batai, sabse zyada problem abhi aapko kis problem se ho rahi hai ye puchna chahiye. This is a very important question. Why?
because he is not asking you to treat all the 100 problems. He has come majorly for one problem. ये practical बातें हैं, किताबों में इस तरीके से लिखी भी नहीं मिलेंगी, but सर लोगों ने सिखाई है ये बातें, एक एक बताई है इस तरीके से. So जब patient आपको 100 बीमारियां बता रहा है और आपको पता है उसकी एक cause ये है, one of the cause, maybe you will be able to find out now or with time you will understand how to come to the point, but पेशेंट से भी पूछेंगे कौन सी प्रॉब्लम आपको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम दे रही है. एंड उसने बोला मुझे पैरों में दर्द अभी बहुत तकलीफ है, सो मेक गिव इट अ सर्कल. दैट मींस यहाँ तो उसे बेनिफिट मिलना ही चाहिए, भले ही आप 98 प्रॉब्लम्स को ठीक करें चाहे नहीं करें, क्योंकि अगर आपने इसमें रिजल्ट नहीं दिया है देन वाई शुड अ पेशेंट कम टू यू नेक्स्ट टाइम, गिव मी वन रीजन. इजंट इट, इट्स अ वेस्ट ऑफ टाइम एंड एनर्जी ना, कि अगर जो मेन प्रॉब्लम है उसकी उसी में आराम नहीं हो रहा, आप हीमोग्लोबिन बढ़ाने में लगे हुए, बिकॉज यू नो इट इज अ रूट कॉज, बट डू यू थिंक वन सिटिंग में हीमोग्लोबिन बढ़ जाएगा? नहीं होगा ना. सो ट्रीटिंग, गिविंग सिम्टोमैटिक रिलीफ टू द पेशेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. रूट कॉज का ट्रीटमेंट आपको अच्छा थेरेपिस्ट बनाएगा, लेकिन पेशेंट के लिए सिम्टोमैटिक रिलीफ इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अगर उसको इतनी तकलीफ हो रही है और आप उसके रूट कॉज पे ट्रीटमेंट करते रहोगे तो हो सकता है वो एक दो सिटिंग के पास आपके पास नहीं आए, बिकॉज ही इज नॉट अंडरस्टैंडिंग कि व्हाट इज हैपनिंग इनसाइड द बॉडी. अरे उनका हीमोग्लोबिन बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा है उनको अभी कैसे पता चलेगा तुरंत, उनके पैरों का दर्द तो कम होना चाहिए ना. सो सिम्टोमैटिक रिलीफ या ट्रीटिंग द मेन एलिमेंट का पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. अब आप मुझे ये बताओ, अभी तक जो हमने डिस्कस किया ना, ये अभी तक जो किया है वो कुछ एक पार्ट ही किया है, पूरा पार्ट अभी हुआ नहीं है, लेकिन इतना सुनने के बाद भी आपको क्या ऐसा लगता है कि आस्किंग अ प्रोटोकॉल जस्ट आफ्टर नोइंग द नेम ऑफ द डिजीज इज इम्पॉर्टेंट? जो अभी तक हम करते आए पता चल गया उसको ये प्रॉब्लम है, तुरंत हम पूछने लग जाते हैं प्रोटोकॉल के, बट अरे इतनी सारी बातें ये जो बीच की रह गई ये कौन फिल इन द ब्लैंक्स कौन करेगा? अगर जब तक ये बातें ही नहीं पता चलेंगी तो हम तो बहुत सारी बातों को मिस कर जाएंगे, है ना. सो इसी सीक्वेंस में नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड दैट क्वेश्चन इज, फर्स्ट क्वेश्चन जो हमने पूछा अपनी तरफ से दैट वाज व्हाट इज योर एलिमेंट, आपकी प्रॉब्लम क्या है ना. नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज वेरी इंपॉर्टेंट इज ड्यूरेशन. जब वो बता रहे हैं ना कि उसको ये प्रॉब्लम है, देन यू शुड ऑलवेज आस्क कब से, इज इट सिंस डेज, मंथ्स और ईयर, मतलब आप हिसाब से पूछोगे उस समय कब से, वो बताएगा ना, दो दिन से है, चार दिन से है, महीने भर से है, साल भर से है, कई सालों से है. व्हाई दिस क्वेश्चन इज इंपॉर्टेंट, दिस क्वेश्चन इज ओके आई विल ट्राई माय बेस्ट, दिस क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द सिंपल रीजन टू अंडरस्टैंड how much time a patient will take to get treated or healed up, because this is one of the most frequently asked question by the patients, he for how many days we need to do the treatment, isn't it. See, if it is simple headache, do you think you need treatment for 6 months? But if it is knee pain, do you think one sitting is sufficient for the patient? So it depends, patient ko bimari kab se hai, this is very important. If a particular ailment is there since 20 years, so can't we give 20 sittings for a treatment? Isn't it? So when a patient is asking you for how long should we continue the treatment, so you should always ask, it depends and it varies from person to person and ailment to ailment and response to response, because how much faith is there in the therapy, how much sincere you are in taking the treatment, and how long have you been suffering from the disease, what is your age, what is your gender, what is your profession, all are very important in deciding the duration of the treatment. Is this okay? Theek hai. So this was duration. Aap hi puchoge kab se, is point ko miss nahi karna hai, don't miss this point. Question number 3, how did it start? Shuruaat kaise hui? Now you may ask that why this question is relevant.
घुटने का दर्द है, शुरुआत कैसे हुई है? सिर का दर्द है, शुरुआत कैसे हुई? पेट में कोई इन्फेक्शन है, शुरुआत कैसे? व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट? बिकॉज दिस विल गिव यू एन इनसाइट ऑफ द रूट कॉज ऑफ द एलिमेंट. ठीक है, आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल. देयर इज अ लेडी हु इज नाउ मे बी 37, 38. व्हेन शी वॉज 35 years old, सडनली शी हैड सीवियर नी पेन. The knee pain was so severe that she was bedridden for almost 6 months. Bedridden, bedridden means totally bedridden. Now, अगर हमारे सामने ऐसा patient आ जाए जिसके घुटने में दर्द है, ठीक है, तो हम पहला question क्या करेंगे? अरे घुटने के दर्द का protocol बताओ. यही यही आता है ना, group में आना शुरू हो जाएगा, knee pain, protocol for knee pain please. But if you go to the root cause, now you know how to ask question. ठीक है, सो यू स्टार्टेड आस्किंग. यस, इट मे बी इमोशनल, इट मे बी फिजिकल. सो व्हेन आई आस्क द लेडी हाउ डिड इट स्टार्ट, नाउ दिस क्वेश्चन इज हाउ रिलेवेंट इट इज विद द पेशेंट. नाउ यू अंडरस्टैंड दिस. व्हेन आई सेड हाउ डिड इट स्टार्ट, शी सेड इट स्टार्टेड वन डे. सो आई सेड हाउ कम सडनली वन डे, शी सेड because I was playing with my daughter and my daughter was doing everyday skipping exercise, huh? So she said, mama, you also do. So I said, yes, I also used to do when I was as young as you. So I'll show you how I used to do. And she said, I did skipping for almost 10 to 15 minutes. मैंने उसे skipping करके दिखाया. और उसके बाद से उनके जो घुटने का दर्द है वो इतना severe हो गया कि she was unable to move also. So what do you think? What is the diagnosis then? घुटने का दर्द का कारण क्या है? Damage to the knee bone, right? Cartilage or bone. कहीं ना कहीं damage हुआ है. So what will you treat? Is this physical or emotional? This is not emotional. This is physical. And physical ailment here is damage to the knee. है ना? So आपका protocol तुरंत focus किस पर करेगा? Bone cartilage पर, या वहां पर वहां की मसल्स पर, या वहां के सर्कुलेशन पर. यू विल थिंक इन दैट वे, राइट? सो दिस क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट. हाउ डिड इट स्टार्ट? अनदर, टेक अनदर एग्जांपल. सिर में दर्द है, हाउ डिड इट स्टार्ट? व्हाई इज दिस रिलेवेंट? सिर में दर्द है, सिर के दर्द के बहुत सारे प्रोटोकॉल हैं, आयुर्वेद में भी है, चाइनीज में भी है. यू टेक आउट अ प्रोटोकॉल एंड पुट इट. एक्यू ज्ञान में भी है, हेडेक के प्रोटोकॉल्स लगा सकते हैं ना, है ना? लेकिन जब आप पेशेंट से पूछेंगे कि ये शुरू कैसे हुआ, कैसे दर्द शुरू हुआ सिर में, तो पेशेंट बोलेगा कि मैंने कल, हो सकता है, देखिए ऐसा आपको अभी सुन के लग रहा होगा कि ऐसा पेशेंट बोलेगा नहीं, लेकिन ऐसा ही बोलता है. आप ट्राई करके देखेगा और मुझे फीडबैक भी देना. व्हेन एवर अ पेशेंट कम्स टू यू एंड ही टेल्स यू कि आई हैव दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम, यू आस्क द पेशेंट हाउ डिड इट हैपन, व्हाई डिड इट स्टार्ट. सो आइडियली यू शुड नो द आंसर बिकॉज यू आर द थेरेपिस्ट, यू आर द डॉक्टर फॉर द पेशेंट. सो यू शुड नो हाउ डिड इट स्टार्ट और व्हाई डिड इट स्टार्ट. But when you ask this question to the patient, the patient somewhere or the other subconsciously knows the answer. ठीक है? So कुछ इस टाइप के answers आएंगे. For example, maybe I missed my dinner yesterday, or maybe today I skipped my breakfast. Maybe वो ऐसे ही बताएगा, शायद इसलिए हो रहा है, शायद आज मेरा पेट साफ नहीं हुआ इसलिए मुझे सिर में दर्द हो रहा है, शायद मेरी नींद पूरी नहीं हुई, शायद मेरी anxiety थी बहुत, शायद मुझे कुछ emotional कल थोड़ा सा इम्बैलेंस हो गया था. वॉट एवर द रीजन इज, हजार रीजन हो सकते हैं, कुछ भी एक्स वाई जेड कुछ भी रीजन हो सकते हैं, बट ही विल टेल यू व्हाई दिस पर्सन इज हैविंग दिस प्रॉब्लम. सो हम जा कहाँ रहे हैं, हमारा एम कहाँ हुआ? रूट कॉज. सो व्हेन द पर्सन इज हैविंग हेडेक बिकॉज ऑफ गैस्ट्रिक इश्यू, व्हाट विल यू ट्रीट? यू विल ट्रीट हेडेक और यू विल ट्रीट गैस्ट्रिक प्रॉब्लम? तो आ गए ना रूट कॉज पर, सब आपका जो हेडेक का प्रोटोकॉल है वो काम आया? नहीं आया. किसका प्रोटोकॉल काम आएगा? तब आप किसके बारे में पूछोगे ग्रुप में? गैस्ट्रिक प्रॉब्लम के बारे में, है ना? तो अब मैं आपको बाद में ये भी बताऊंगी, जब हमारे पास टाइम बचा ना, तो आई विल ट्राई माय बेस्ट टेल यू कि कैसे ट्रीटमेंट भी कैसे करते हैं, ताकि प्रोटोकॉल्स पर ज्यादा डिपेंडेंट नहीं हो. रूट कॉज इज वेरी इंपॉर्टेंट. कभी कई कई बार होता है कि आप जब किसी का भी ट्रीटमेंट कर रहे हो तो बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो प्रोटोकॉल्स के बियॉन्ड होती हैं. Today only I got a very beautiful message from someone which talks about emotions. क्योंकि emotions
There's a very beautiful book also. Maybe most of you know about it. The book is Louis Hay. Molecules of Emotions. Molecules of Emotion. This is one book, and You Can Heal Your Life. This is another book. Buy that book. Molecules of Emotions is also a good book. You Can Heal Your Life by Louis Hay is also very important and very good book. And in the whole book, you will see You Can Heal Your Life, You Can Heal Yourself. Just find out what is the name of the book. Or A Se Lekar Z Tak, all the diseases are mentioned there with emotions. What emotions are causing that problem? And what emotion you should change to? What is the positive emotion? Okay. So positive emotion also, which you should repeat to yourself, that will take care of this. But where are we interested? We are in, yes, this is called affirmation, but what are we interested in? We are interested in the emotions. That means where the problem is lying in the patient's life. One example I'll give you, if there is cervical spondylitis. Okay. So cervical spondylitis is mostly because of, if you feel there's a lot of burden, unnecessary burden on you, okay, which is not shared by other person, but should have shared. The person should have shared, but the person is not sharing, and all the burden of the family or profession or whatever it is on your shoulder. Then usually it is the cervical spondylitis, and that is why most of the teachers face this problem, because they feel they are overburdened with the work. Okay. So when a patient is sitting in front of you and tells you a particular problem, immediately aapka dhyan kis par jayega ki isme emotions kahan disturb ho rahe. To jab aap kisi patient ki baat ko sunte hain to aadhe emotions to wahin par clear hote hain, because patient ko bhi nahi pata hota hai ki kaun sa emotion block ho raha hai. Bolte bolte usko bhi clarity hoti hai ki meri ye problem hai. So this is very important. How did it start? Se hamara ye ek कॉन्सेप्ट जो है ना, ये क्लियर हो जाता है, बिकॉज हम रूट कॉज तक पहुंचने लगते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ से शुरू हुई. अनदर क्वेश्चन, पॉइंट नंबर 4, विच इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, इज आर यू टेकिंग एनी मेडिकेशन. कोई आपका इलाज चल रहा है कोई भी थेरेपी में, ये पूछना चाहिए. ठीक है. अगेन ज्ञान कलश में सर की एक पोयम है, पढ़ना कभी. ज्ञान कलश जरूर खरीदना. आप लोग जो भी किताबें खरीदते हो ना, आयुर्वेदिक की खरीदते हैं हम, ट्रिटीज खरीदते हैं हम, डॉक्टर बॉल की खरीदते हैं, सारी किताबें बहुत अच्छी हैं, बट ज्ञान कलश जरूर खरीदना. बिकॉज व्हाट आई हैव फेल्ट इज व्हेनेवर देयर इज अ प्रॉब्लम, व्हेनेवर यू आर गोइंग थ्रू अ प्रॉब्लम एज अ थेरेपिस्ट, आप उस बुक का कोई भी पेज खोल दो. And the poem written there will give you the solution. It's a very beautiful book. Short poems are there. Hindi mein likhi hui Khemka ji ki poems hain usme. So, ek poem jo sir bahut baar bolte the, and that poem was ki kabhi bhi koi bhi therapy ki burai nahi karenge. Ye ek aap isko na ekdam gaant bandh ke aur apne paas rakh lo is baat ko. कभी भी किसी भी थेरेपी की बदनामी नहीं करनी. सो जब पेशेंट आपके सामने आता है और आपको बोलता है मैं ये कर रहा हूँ, तो ये नहीं बोलना अरे ये सब बेकार है, इनके तो बहुत साइड इफेक्ट हैं, ये सब में क्यों जा रहे हैं, आप इससे करिए इससे एकदम ठीक हो जाएगा. दूसरे को नीचा करके खुद को उठाने की कभी भी कोशिश नहीं करेंगे. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. हो सकता है कभी आपको भी उस थेरेपी की जरूरत पड़े, एंड दिस इज लॉ ऑफ कर्मा, व्हाट यू सो यू रीप दैट, है ना. सो दूसरे को नीचा नहीं करना है. आप बोलिए ओके ठीक है, टेक इट पॉजिटिवली कि उसने ये ट्रीटमेंट कराए और संग में आपका ट्रीटमेंट अभी शुरू करना चाहता है और हमारी थेरेपी ऐसी है जिससे किसी से कोई झगड़ा नहीं. सो आप बोल सकते हैं कि आप एलोपैथी लीजिए, होम्योपैथी लीजिए, आयुर्वेदिक लीजिए, कोई भी मोडालिटी लीजिए, अलॉन्ग विद दैट यू इफ यू आर यूजिंग एक्यूप्रेशर देयर इज नो साइड इफेक्ट, यू कैन कंटिन्यू विद ऑल द ट्रीटमेंट्स. एंड अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इज, बहुत बार पेशेंट आपको बोलेगा ये बात कि मैं तो सम फॉर एग्जाम्पल थायराइड का हमारे पास बहुत अच्छा रिजल्ट है, बट थायराइड की दवाई क्या हम बंद कर दें, है ना. एक्यूप्रेशर में हम थायराइड का बहुत अच्छा इलाज करते हैं, लेकिन
पेशेंट पूछता है आपसे कि अब थायराइड का इलाज हम आपसे करा रहे हैं तो क्या हम थायराइड की दवा बंद कर दें? सो व्हाट शुड द आंसर बी? व्हाट शुड यू से? हाँ आप बंद कर दीजिए, कम कर दीजिए, ऐसा बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते. क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि हमने प्रेस्क्राइब नहीं किए. जिस चीज को हमने प्रेस्क्राइब नहीं किया है उस चीज को हम बंद करने के लिए कैसे बोल सकते हैं? सो सिंपल एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है कि यू डिस्कस इट विद योर डॉक्टर, विद योर फिजिशियन. ठीक है. सो हमारे पॉइंट लगाते रहिए. गेट द टेस्टिंग्स डन. इफ यू फील दैट योर रिपोर्ट्स आर शोइंग नॉर्मल वैल्यूज, यू डिस्कस इट विद योर डॉक्टर. एंड व्हेन योर डॉक्टर सेज कि यू कैन स्टॉप इट और यू कैन रिड्यूस द डोज, यू रिड्यूस इट एंड लेट अस नो that you are reducing the dose so that it is there in your records also. कभी भी किसी भी पेशेंट को आप ओवर एक्साइटमेंट में कोई भी मेडिसिन, भले ही वो आपका पेंडी हो, बंद करने नहीं बोलेंगे. आप बोलेंगे जब आपको अच्छा लग रहा हो, then it is your choice and also you discuss it with your physician to reduce or stop the dose. This is very very important. ठीक है. So ये आपके रिकॉर्ड में रहना चाहिए कि पेशेंट कोई और दवा ले रहा है या नहीं, या कोई और थेरेपी से ट्रीटमेंट कर रहा है या नहीं. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हम बहुत बार मिस करते हैं, बहुत बार, एंड दैट इज ऑक्यूपेशन. नाउ आप सोच रहे होंगे ऑक्यूपेशन का हमारे इंटरेक्शन से या पेशेंट से बातचीत करने में क्या रोल है, ऑक्यूपेशन क्यों पूछना है? ऑक्यूपेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. आई गिव यू वन एग्जाम्पल. एक पेशेंट आता था, ठीक है, साइटिका का पेन लेकर. बहुत वेल टू डू फैमिली से नहीं था, मिडिल क्लास फैमिली, बट ही वॉज कमिंग सिंस लास्ट ऑलमोस्ट 1.5 to 2 months विद साइटिका पेन. तो कुछ सिटिंग्स के बाद जब हमने पूछा कि हाउ इज योर पेन नाउ, ही सेड कि देयर इज नो no relief in the pain, it's all the same, pain is as it was. ठीक है. तब उससे जब डिस्कशन वापस शुरू हुआ, उसका पर्चा फिर से निकला, उसका पेपर को फिर से हमने एक बार स्टडी किया कि व्हाट द प्रॉब्लम इज, व्हाई इज इट नॉट, ही इज नॉट गेटिंग रिलीफ, देन वी व्हाट वी अंडरस्टूड एंड व्हाट वी गॉट टू नो इज हिज ऑक्यूपेशन वॉज, ही वॉज अ ज्वेलर. ठीक है. ये बात है कुछ हावड़ा साइड के एरिया से, रिमोट एरिया से आता था. तो वहां पर जो ज्वेलरी की शॉप्स होती है ना, वहां पर फ्लोर पर बैठ के काम करना पड़ता है. सो व्हेन वी सेड कि अच्छा ठीक है, आप ये तो जो आप ज्वेलरी का काम करते हो, करते कैसे हो, कैसे काम करना पड़ता है? ही सेड कि सिंस मॉर्निंग टिल नाइट आई एम सिटिंग ऑन द फ्लोर क्रॉस लेग्ड. तो डू यू थिंक ही शुड सिट for such long hours without getting up on the floor continuously for 8 to 10 hours, uske liye recommended hai agar sciatica ka pain hai to? Nahi hai, hai na? So first thing what we changed in his lifestyle was, we said ki aap jo bhi kaam kar rahe ho uske liye ek tool and table aapko ab chahiye. Kuch din ke liye at least aap niche mat baithna, because we know lumbosacral region is a region from where the sciatica nerve is coming out. So he has this postural problem. Because of his posture, maybe वो झुक कर काम कर रहा है continuously, maybe cross leg या टेढ़ा होकर बैठ रहा है, जिसमें उसकी nerve जो है वहां पर pinch हो रही है. और हमने बोला कि आप अपना posture change करिए. और just by changing his posture, दो तीन sitting के बाद ही, हमने mention नहीं किया कि आपने बैठ रहे कहीं और पर बैठ रहे हैं जिसके कारण change हो रहा है, but उसको relief मिलना शुरू हो गया. Same one more example I'll give you. इसी तरीके से एक lady आती थी और that lady उसको तो रिजल्ट बहुत जल्दी मिलना शुरू हुआ, बिकॉज फर्स्ट सिटिंग में शी वॉज एक्चुअली अ लेबर, लेबर क्लास की थी. ओके. एंड फैक्ट्री में कपड़े होते ना, कपड़ों को सिर्फ उसे फोल्ड करने का काम था. इट वॉज होशियरी की फैक्ट्री थी और वहां पर उसे कपड़े खाली फोल्ड करने होते थे. सो शी हैड टू सिट सिंस मॉर्निंग टिल नाइट, उसका यही काम होता था, बैठ बैठ कर उसे फोल्ड कर करके पैकेट में पैकेट करने. ठीक है. एंड शी केम विद सिवियर ऑस्टियोआर्थराइटिस. डू यू थिंक घुटने के दर्द में, जहां इतना उसको पेन है कि पैर फोल्ड नहीं कर पा रही है, वो सुबह से लेकर रात तक फ्लोर पर पैर फोल्ड करके बैठ सकती है? डू यू रिकमेंड? नो. एंड दैट वाज वन ऑफ द रीजन फॉर दैट शी वाज हैविंग सीवियर पेन इन द नी. सो उसे बोला कि आप रिक्वेस्ट करो अपने फैक्ट्री में कि आपको टूल या कुछ इस तरीके का दे जिसके ऊपर आप बैठ कर उसी काम को कर सको.
And from first day, she changed this habit of hers, and it made a lot of changes in her knee pain also. Okay, so this is very important to know what the occupation is. किस तरीके का occupation है, किस तरीके के काम में person engaged है, उससे related उसकी ailment आप देखोगे बहुत ज्यादा मिलेगी. अगर कोई female है जो बहुत पढ़ी लिखी है और जो job नहीं कर रही है, उसकी ailment आप किस तरीके की पाओगे? Lot of frustration, lot of anxiety, lot of dissatisfaction. So उसका इलाज क्या होगा? उसका इलाज पीसीओडी का नहीं होगा, उसका इलाज मेंस्ट्रुएशन का नहीं होगा, जबकि वो प्रॉब्लम्स उसी तरीके की बताएगी. उसका इलाज होगा एंजाइटी का, क्योंकि जब आप उसकी एंजाइटी को ठीक करोगे ना, तब उसके हार्मोन्स ठीक होंगे. जब उसके हार्मोन्स ठीक होंगे तो पीसीओडी एंड मेंस्ट्रुअल साइकिल एंड सब चीजों पर रिजल्ट मिलेगा. यस, इमोशनल ट्रीटमेंट है ना. सो आप बोलोगे इमोशनल ट्रीटमेंट कैसे करें, हैप्पीनेस का ट्रीटमेंट कैसे करें? अरे एंजाइटी कम करेंगे तो सारी चीजें अपने आप ठीक हो जाएंगी. ठीक है, सो ऑक्यूपेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. पॉइंट नंबर 6, प्रीवियस मेडिकल हिस्ट्री. प्रीवियस मेडिकल हिस्ट्री ये क्यों इंपॉर्टेंट है? प्रीवियस मेडिकल हिस्ट्री इज वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि हाँ, हाउ टू करेक्ट एंजाइटी ये डिफरेंट चैप्टर है. अब फिर प्रोटोकॉल्स में आ रहे हैं. लास्ट में थोड़ा सा बताऊंगी मैं कि कैसे क्या क्या करना है, जस्ट रिमाइंड मी. उससे बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी आपको और बहुत सारे क्वेश्चंस भी आंसर्ड हो जाएंगे इस तरीके के जो अभी आप पूछोगे. जस्ट रिमाइंड मी, प्रीवियस मेडिकल हिस्ट्री इज वेरी इंपॉर्टेंट. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्रीवियस मेडिकल हिस्ट्री? प्रीवियस मेडिकल हिस्ट्री का मतलब होता है कि अभी जो आप प्रॉब्लम्स लेकर आए हो, इससे पहले कोई प्रॉब्लम्स रही, जो भी एज है आपकी उससे पहले कोई मेजर एलिमेंट रहा है, फॉर एग्जाम्पल ट्यूबरक्यूलोसिस कभी हुआ था, जॉन्डिस कभी हुआ था, कभी मलेरिया हुआ था, या इस तरीके की कोई और प्रॉब्लम्स हुई थी? नहीं, अभी सर्जरीज में नहीं आए. सर्जरी इज अनदर पार्ट, वो मैं बताऊंगी आपको. कोई मेजर एलिमेंट विच इज मेंशनेबल, जो आप मेंशन करना चाहते हो, ऐसी कोई एलिमेंट रही थी, सो दैट इज प्रीवियस मेडिकल हिस्ट्री. उसको नोट डाउन जरूर करना चाहिए. पॉइंट नंबर 7, फैमिली हिस्ट्री. फैमिली हिस्ट्री को नोट डाउन करना चाहिए. फैमिली में कोई ऐसी बात है जो आप मेंशन करना चाहते हैं? आप देखो कि एलोपैथ्स भी बहुत करते हैं. अगर शुगर था फैमिली में किसी को, या कैंसर था, या कुछ ऐसा कोई डिजीज था विच यू थिंक विद पेरेंट्स और सिबलिंग्स किसी के संग कुछ ऐसा एलिमेंट रहा है विच यू थिंक इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेंशन, सो यू शुड टेक नोट ऑफ दैट ऑल्सो. फैमिली हिस्ट्री इज इंपॉर्टेंट. फैमिली हिस्ट्री में और कुछ नहीं पूछना है कि मम्मी का नाम क्या है, पापा का नाम क्या है, दादा का नाम क्या है, ये सब नहीं चाहिए. हमें क्या चाहिए? फैमिली हिस्ट्री में कोई एलिमेंट रही है क्या? सो मेंशनिंग दैट एलिमेंट इज इंपॉर्टेंट. नोट इट डाउन. नंबर 8, अब आते हैं हम अपनी पर्सनल डिटेल्स पर, जो हम यूजुअली सबसे पहले करते हैं. इसको अब करना चाहिए. क्या करना है? पर्सनल डिटेल्स. पर्सनल डिटेल्स का मतलब क्या है? वही जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट आपको लगता होगा. नंबर 1, फूड हैबिट. पेशेंट आकर बैठा और बैठते ही हमने पूछना शुरू कर दिया, आपकी फूड हैबिट कैसी है, आपकी हंगर कैसी है, आपकी थर्स्ट कैसी है? नहीं, तब नहीं पूछना है. पेशेंट सोचेगा ये तो आधा पागल डॉक्टर है, मैं बात लेकर आया हूँ घुटने का दर्द की, ये पूछ रहा है आपको टेस्ट में क्या पसंद है. उसको नहीं पता ना हम क्या समझ रहे हैं, हमारे लिए कितना रिलेवेंट है ये क्वेश्चन. तो अब पूछना है. जब उसने अपना पूरा अंदर से निकाल दिया ना, अपनी प्रॉब्लम सारी बता दी, तब हम अपना पिटारा खोलेंगे. ठीक है ना. सो फूड हैबिट. व्हाई फूड हैबिट इज इंपॉर्टेंट? क्योंकि जब हम फूड हैबिट समझते हैं ना, तो हमें सबसे पहले तो ये पता चल जाता है कि न्यूट्रिशन ठीक ले रहा है या नहीं ले रहा है, उसकी बायोलॉजिकल क्लॉक ठीक है या नहीं है, ये पता चल जाता है. सो फूड हैबिट में क्या पूछना है? फूड हैबिट में हमें पूछना है ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर का सबसे इंपॉर्टेंट टाइम. What time are you having your breakfast? What time you are having your lunch? And what time are you are having your dinner? Or if you have time, if the time permits, then you ask. You start from morning
after waking up, what time, what you are eating, you just tell me till dinner time. कितने बजे क्या क्या खा रहे, सारा बता डालो लाइन से, किसके बाद क्या खा रहे, ठीक है. सो दिस विल हेल्प यू इन अंडरस्टैंडिंग कि वो कर क्या रहे. खासकर जब ओबेसिटी को लेकर या वेट गेन को लेकर पेशेंट्स आते हैं ना, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उसके हिसाब से है कि मैं कुछ भी नहीं खा रहा हूँ. और जब आप टाइम टेबल सुनोगे तो सुबह से लेकर रात तक वो खा ही रहे. सो दिस फूड हैबिट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट अंडर पर्सनल डिटेल इज थर्स्ट. थर्स्ट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. अब ये थर्स्ट बड़ा कंफ्यूजिंग है, क्योंकि इसके ऊपर तो बहुत, पानी पर बहुत चर्चा होती है. जैसे चाय पर चर्चा होती है ना, वैसे पानी पर बहुत चर्चा होती है. और हम सबसे पूछते रहते हैं पानी, प्यास कैसी लगती है, प्यास कैसी लगती है से आपको क्या समझ में आएगा. प्यास कम लगती है और ज्यादा लगती है ना, यही पूछेंगे ना. प्यास कम लगती है या ठीक लगती है या ज्यादा लगती है, यही क्वेश्चन पूछेंगे. मैं आपको बता देती हूँ, 60% पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको ये पता ही नहीं होता है कि कम किसको बोलते हैं और ज्यादा किसको बोलते हैं. और 99% थेरेपिस्ट को नहीं पता होता है कि उसके लिए क्या उचित है, कम कितना है उसके लिए और ज्यादा कितना है पेशेंट को. हाँ, ये क्वेश्चन जो है ना, हाउ मच टू टेक वाटर, ये बड़ा डाइसी क्वेश्चन है. किसी के लिए हो सकता है 2 घूंट ही इंपॉर्टेंट है. किडनी का पेशेंट है, वो 2-2.5 लीटर नहीं पी सकता है. उसके लिए 2 घूंट से ज्यादा पीना ही उसके लिए बड़ा डेंजरस हो जाएगा. और कोई पेशेंट ऐसा है जो 3 लीटर भी पी ले तब भी उसके लिए कम है. तो कैसे समझेंगे थर्स्ट कैसी है, कम है ज्यादा है, पहले तो पूछना चाहिए. कम और ज्यादा इज नॉट अ गुड आंसर. कम और ज्यादा का ऑप्शन ही नहीं होना चाहिए. अगर आप चार्ट बना रहे हो तो उसमें कम और ज्यादा नहीं होना चाहिए, बिकॉज कम ज्यादा को डिफाइन कौन करेगा. उसमें होना चाहिए कितने ग्लासेस ऑफ वाटर, एंड ग्लास वन ग्लास इज 250 ml ऑन एन एवरेज, पकड़ के चलो 200 to 250 ml, डिपेंडिंग ऑन कि आपके वहां पे किस तरीके का ग्लास चलता है, ठीक है ना. सो हाउ मेनी ग्लासेस ऑफ वाटर यू आर ड्रिंकिंग ऑन एन एवरेज, क्योंकि कई बार पेशेंट बोलते हैं हाँ मैं तो सफिशियंट वाटर लेता हूँ या लेती हूँ. एंड व्हेन यू आस्क हाउ मेनी ग्लासेस ऑफ वाटर ऑन एन एवरेज, 4 to 5. सो डू यू थिंक 4 to 5 glasses ऑफ वाटर सफिशियंट है? उसके हिसाब से सफिशियंट है, क्योंकि उसकी प्यास उतनी ही है. बट आपके हिसाब से सफिशियंट नहीं है, क्योंकि आपको लगता है 2-2.5 लीटर पानी पीना चाहिए. तो आइडियली होना कितना चाहिए, बच्चों को क्या 2-2.5 लीटर पीना चाहिए, बूढ़ों को 2-2.5 लीटर पीना चाहिए, कितना किसको पीना चाहिए. सो ऑलवेज आस्क यूरिन का कलर कैसा होता है. प्यास से पहले क्वेश्चन क्या होना चाहिए, यूरिन का कलर. सो डिपेंडिंग ऑन द कलर ऑफ द यूरिन यू शुड टेक द अमाउंट ऑफ वाटर इन, नॉट ऑन द थर्स्ट बट ऑन द कलर ऑफ द यूरिन. That will guide you how much water you are taking in and how much water ideally you should take. अगर आपका urine का color गहरे color का है, then you should take more water. Common sense की बात है ना, आप सोच के देखो, आपका body तो आपको बता दे रहा है. अगर आपका urine का color dark color का हो रहा है, जितना normally जिसको हम बोलते हैं straw colored, amber colored, यानी हल्का पीलापन भी हो, जो जिसको light yellow बोल सकते हो, एकदम light yellow होना चाहिए. यूरिन पास करने के समय कलर कैसा होना चाहिए, लाइट येलो. लेकिन अगर कलर थोड़ा डार्क है तो पानी शरीर में कम है या ज्यादा है, कम है तो पानी बढ़ा दो. और अगर यूरिन पास करने के टाइम देखा कि यूरिन एकदम ही ट्रांसपेरेंट है, कोई कलर ही नहीं है, तो पानी आप ज्यादा ले रहे हो या कम ले रहे हो, ज्यादा ले रहे हो तो उसको थोड़ा सा कम करो. देखो आयुर्वेद में तो एक ही डेफिनेशन है बीमारी की, किसी भी काम की अति ही बीमारी का कारण है ना. इतना क्यों मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसे छुपा रहे हो. अरे मुस्कुराई तो रहे, लेकिन उसका भी रिलेशन किससे हो गया, गम से हो गया. ज्यादा मुस्कुरा दोगे तो वो भी कहीं ना कहीं दिखा रहा है हार्ट इज गेटिंग अफेक्टेड, क्योंकि हार्ट का इमोशन है जॉय, है ना. तो पानी ज्यादा पियोगे तो ऐसा नहीं है कि बॉडी डिटॉक्सिफाइड हो जाएगी, किडनी खराब हो जाएगी, क्योंकि उसको ओवरवर्क करना पड़ रहा है. किसी ने मुझे बताया मैं तो 5-6 लीटर पानी पी लेती हूँ. 5-6 लीटर पानी मतलब बहुत हो गया ना, किडनी सारा दिन काम ही करती जा रही है फ्लश आउट करने के लिए. तो जिसको भी ओवरवर्क कराओगे तो क्या होगा, उसकी भी तो एक अपनी लाइफ है, वो लाइफ कम हो जाएगी. और अगर कम पानी पियेंगे तो सारे टॉक्सिन शरीर में जमा हो जाएंगे. सो आस्क पेशेंट की यूरिन का कलर कैसा होता है. अगर पेशेंट बोलता है कि मेरा यूरिन का कलर नॉर्मल लाइट येलो है, तो पानी का जो अमाउंट है वो ठीक है,
ये पेशेंट को समझाने के लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कितना पानी पीना है. ऑन एन एवरेज 8 से 10 ग्लास पीता है तो ठीक है, एवरेज में काउंट करते हैं, ऑन एन एवरेज बोला मैंने. लेकिन उसके बाद यूरिन का कलर बताएगा कि वो कम है या ज्यादा है. ठीक है, किसी को कोई प्रोटीन डाइट बहुत ज्यादा लेता है, उसके लिए पानी कम है क्योंकि उसको फ्लश आउट ज्यादा करना पड़ेगा, उसके लिए यूरिया यूरिक एसिड क्रिएटिनिन ज्यादा बन रहा है शरीर में हाई प्रोटीन में, तो उसको पानी ज्यादा लेना चाहिए. और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर डिपेंड करेगा कि पानी ज्यादा लेना है या कम लेना है. ठीक है, सो दिस वॉज अबाउट थर्स्ट. हाँ, हम आएंगे यूरिन एंड स्टूल के ऊपर, मैं अलग से भी बताऊंगी कुछ बातें आपको. अभी तो थर्स्ट के बारे में डिस्कस कर रहे हैं. उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, चलिए आप ही का पार्ट ले आते हैं, एंड दैट इज यूरिन. यूरिन से कैसे समझेंगे कि यूरिन जो है वो सही है या नहीं है, या यूरिन को देख कर या पेशेंट से जब डिस्कस कर रहे हैं तो यूरिन से रिलेटेड क्या क्वेश्चंस हैं जो आपको कुछ कुछ बातों के बारे में बताएंगे. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू से, इफ द पेशेंट इज ओनली टेलिंग, पेशेंट ही बता देता है कई बार कि यूरिन में, यू नोट इट डाउन, यूरिन ऑन एन एवरेज यूरिन कितना पास करते हैं हम, 1.5 ± 0.3 लीटर, इतना एवरेज है. लेकिन देखो इसको तो माप नहीं सकते, पेशेंट माप के नहीं आएगा और बताएगा नहीं, ये मैंने आपके जस्ट इंफॉर्मेशन के लिए बताया कि 1.5 से ± थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, कुछ 1.5 लीटर के आसपास ऑन एन एवरेज एक पर्सन यूरिन पास करता है. नाउ दिस पॉइंट इज, व्हाई इज दिस पॉइंट इंपॉर्टेंट, दिस पॉइंट इज इंपॉर्टेंट क्योंकि फॉर एग्जाम्पल मैं कुछ दिन पहले की बात कर रही हूँ, एक पेशेंट से बात हो रही थी और पेशेंट ने बोला, मैंने बोला यूरिन कैसा होता है, यूरिन का कोई प्रॉब्लम नहीं है एंड द पर्सन इज एट अ वेरी गुड पोस्ट, वेरी हाई पोस्ट इन अ बिग कंपनी, यूरिन का मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है. सो आई सेड कि अच्छा, यूरिन का प्रॉब्लम नहीं है मतलब, उसने बोला कि नहीं क्योंकि यूरिन तो मैं पूरा दिन में अगर मैं रोक के रखूँ तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होता, मैं सुबह जो निकलता हूँ रात तक भी मुझे यूरिन की कोई प्रॉब्लम नहीं देती है, मैं रात को आकर ही यूरिन पास करता हूँ बिकॉज मुझे बाहर निकल के यूरिन पास करने की इच्छा नहीं होती. डू यू थिंक दिस इज नॉर्मल? नॉट नॉर्मल. एंड देखिए इन्हीं चीजों से आपको समझ में आएगा, धीरे धीरे ना कोरिलेट करने लग जाओगे बिकॉज यूरिन का रिलेशन किससे उसने किया, यूरिन नहीं हो रहा है तो आप यूरिन को यूरिन समझोगे या यूरिन को किडनी समझोगे? आप थेरेपिस्ट हो ना, एक्सरे की मशीन के लिए, आपके लिए आपकी बॉडी में हाथ और पैर है, एक्सरे की मशीन के लिए आपकी बॉडी हाथ और पैर नहीं है, उसके अंदर दिखने वाली हड्डी है ना. एक्सरे जब आता है तो क्या दिखता है, एक्सरे में तो हड्डी दिखती है ना, दैट इज अ बोन. तो उसी तरीके से जब आप पेशेंट को देख रहे हो ना, तो पेशेंट आपके लिए उस समय वो हार्ड मास का पुतला नहीं है, आपके लिए उसके अंदर की एनर्जी और उसके अंदर की इंटरनल ऑर्गन्स कोरिलेट विद दोज. So when a patient is saying I'm not passing urine since from morning till night, whole day I'm holding the urine back, are you thinking only about urine or you are thinking about kidney or the coldness energy or the jal element? Yes or no? Correct? So when you're thinking, for example, if you're thinking about kidney urinary bladder agar TCM ke anusar le le, so it is the energy of coldness, isn't it? That means coldness ki energy ko aap disturb kar rahe ho. Agar nahi samajh mein aa raha hai, hyper ho raha hai, hypo ho raha hai, kya ho raha hai, infection se nahi hai, nahi pata hai, lekin kahin na kahin to aap coldness ki energy ko disturb kar rahe ho, right? Coldness ke paas kya hai, do energy aur hai. Coldness se theek pehle kaun si energy hai? Dryness. Coldness ke theek baad kaun si energy shuru ho rahi hai cycle mein? Wind. That means बच्चा भी डिस्टर्ब होगा और माँ बाप भी डिस्टर्ब होंगे. माँ बाप क्या है? ड्राइनेस, राइट? और नेक्स्ट एनर्जी क्या है? बच्चा क्या है? सन क्या है उसमें? विंड. सो आप, दिस इज सच अ ब्यूटिफुल एग्जाम्पल वेयर एक्चुअली आई कुड सी कि उस बंदे की ड्राइनेस एनर्जी वॉज एक्सट्रीमली डिस्टर्ब बिकॉज ही वॉज नॉट ओनली कॉन्स्टिपेटेड बट ऑल्सो IBS की प्रॉब्लम थी. And also he had a lot of skin ailments in the form of eczema. So lung, LI, skin, ये सब किसके हैं? Dryness energy के हैं ना? Dryness से related है कि नहीं है? Yes or no? अगर basic course नहीं किया है किसी ने यहाँ पे जो जुड़े हुए हैं जिन्होंने
बिगिनर्स कोर्स या सेमेस्टर वन क्लासेस नहीं की है तो ज्वाइन करो, यू विल अंडरस्टैंड एंड लर्न सो मेनी ब्यूटीफुल थिंग्स. और जो सेमेस्टर वन के स्टूडेंट्स हैं, यू वेट फॉर सेमेस्टर टू टू स्टार्ट, बिकॉज सेमेस्टर टू इज नथिंग बट डायग्नोसिस. बुक सेवन इज अ मार्वेलस बुक. हैट्स ऑफ टू सर फॉर राइटिंग सच अ ब्यूटीफुल बुक. एक एक छोटी छोटी बातें इतनी ब्यूटीफुली लिखी हुई है. सो कोल्डनेस की एनर्जी अगर डिस्टर्ब है तो कहीं ना कहीं ड्राइनेस की एनर्जी भी डिस्टर्ब होगी, एंड आई कुड सी दैट इन हिम वेरी क्लियरली. सो अगर उसे अपनी ड्राइनेस की एनर्जी को ठीक रखना है, एक्जिमा को शांत रखना है, तो उसे उसके बच्चा यानी कि किडनी यूबी को भी ठीक रखना होगा. यस और नो? तो आपकी डायग्नोसिस हो रही है या नहीं हो रही है इसमें कहीं ना कहीं? When you are talking to a patient, so many things get cleared up. ठीक है? That is why first sitting we always charge more than the next sitting, because first sitting में आपको इतना effort और इतनी energy देनी होती है जो next sittings में नहीं देनी होती है. This is a very practical thing I'm discussing with you, because first sitting में जो आप बातें करते हैं ना, उन बातों से आपको उस व्यक्ति की energy के बारे में पता चलता है. So many times students ask me कि five element का table and five element की cycle को हम कैसे use करें? ऐसे ही यूज करें उसका, और कोई अलग से लिखा हुआ साहित्य या अलग से लिखा हुआ साइंस कुछ नहीं है. सर ने तो सब कुछ किताबों में दे दिया. जब आप पेशेंट से बात करेंगे ना, तो छोटी छोटी बातें ही आप कैच करोगे इस तरीके से, और जितनी बार आप पेशेंट देखोगे उतनी बार ही आप कुछ नया सीखोगे. सो देयर इज नो थंब रूल. सो दिस इज वी आर टॉकिंग अबाउट यूरिन. सो यूरिन में ही कुछ और बातें हैं. फॉर एग्जाम्पल, वी शुड नो वॉट शुड बी द आइडियल कलर. The good and expected color is, though it is called light yellow, straw colored, or we can also call it amber colored. ये याद रखना है, कुछ कुछ terms याद रखनी चाहिए. Amber colored. Amber color is the desired color of the urine. And what should be the fragrance? The fragrance is ammonical, slightly ammonical. और हाईली अमोनिकल कहाँ होती है? जहां पर वो यूरिन जो है ना डिसइंटीग्रेट करता है बैक्टीरिया वगैरह से. जैसे यूरिनल्स वगैरह में जो आपको स्मेल, स्ट्रॉन्ग स्मेल मिलती है, दिस इज बिकॉज ऑफ बैक्टीरियल इफेक्ट ऑन द यूरिन. पीएच शुड बी स्लाइटली एसिडिक, यूजुअली बिटवीन 5 to 7. 7 इज न्यूट्रल. So, उसमें थोड़ा सा कम की तरफ 5 to 7 तक होता है, तो दैट इज स्लाइटली एसिडिक. व्हाई एसिडिक? बिकॉज एसिडिक इज द मीडिया वेयर बैक्टीरिया डज नॉट ग्रो. एसिड में बैक्टीरिया ग्रो नहीं करते, एल्कलाइन में करते. सो अगर आप यूरिनरी एरिया को एसिडिक रखते हैं तो वहां बैक्टीरिया ग्रो नहीं करेंगे. एंड दैट इज व्हाई ये वी वॉश और ये सब जो जितने भी खासकर फीमेल्स के लिए जितने भी डिसइंफेक्टेंट्स एंड वॉशेस बनाए गए हैं, ऑल हैव यू विल सी एसिडिक पीएच. ठीक है? नेक्स्ट इज color. Color is very important, because at times patient will come to you and he will complain about different types of color of the urine. So you should know what different color is giving you what different idea of different ailment. For example, if the color is reddish brown, what does it suggest? Reddish brown usually says यूरिन का कलर तो रेडिश ब्राउन नहीं होना चाहिए ना. रेड नहीं बोला है, रेडिश ब्राउन बोला है. रेडिश ब्राउन यूजुअली सेज इट इज हीमोग्लोबिन, यूजुअली. ठीक है? हीमोग्लोबिन मतलब ब्लड आ रहा है. सो अगर ब्लड आएगा यूरिन में तो वो रेडिश ब्राउन दिखेगा. लेकिन वहीं पर अगर रेडिश है तो इट मे बी बिकॉज ऑफ डिफरेंट पिगमेंट्स. और नहीं नहीं हीट के कारण रेड नहीं होगा. हीट बढ़ जाएगी ना बॉडी में, तो वो क्या होगा? डार्क येलो हो जाएगा. पानी कम हो गया, डिहाइड्रेशन हो गया, तब डार्क येलो हो जाएगा, रेड नहीं होगा. रेडिश क्यों होता है? कोई दवाई खाई आपने, कोई कलर खा लिया, कोई पिगमेंट्स खा लिए. जैसे फॉर एग्जाम्पल बीट रूट खा लिया तो भी क्या हो जाएगा? रेडिश हो जाएगा. इसके अलावा क्या है? अच्छा, यहीं से रिलेटेड एक एग्जांपल जैसे मुझे याद आया. इसमें भी क्या होता है, झट से प्रोटोकॉल कभी भी नहीं पूछना चाहिए किसी को यूरिन में. आई नो वन ऑफ माय गुड फ्रेंड, एंड उनके फादर को यूरिन में अचानक से लगा कि ब्लड आ रहा है. ठीक है?
सो एवरीवन स्टार्टेड गिविंग द इनपुट्स कि आप यूरिन में हीमोग्लोबिन आ रहा है या यूरिन में ब्लड आ रहा है, ब्लड इन यूरिन के प्रोटोकॉल शेयर होने शुरू हो गए कि दिस इज द प्रोटोकॉल विच यू शुड अप्लाई. बात करने पर पता चला कि इट वॉज नॉट बिकॉज ऑफ ब्लड इन द यूरिन बट बिकॉज ऑफ द ड्रैगन फ्रूट विच ही एट अ डे अगो. एक दिन पहले ड्रैगन फ्रूट खाया था, ड्रैगन फ्रूट के कारण ब्लड में पिगमेंट्स आ रहे थे. जैसे बीट रूट खाने पर पिगमेंट्स आते हैं ना, वैसे ही ड्रैगन फ्रूट खाने पर भी आते हैं. सो डू यू थिंक द पर्सन नीड्स ट्रीटमेंट? उस केस में कोई पेशेंट को प्रोटोकॉल की जरूरत है, कोई ट्रीटमेंट की जरूरत है? नहीं. उसको किसकी जरूरत है? फ्लश आउट करने की. बॉडी से जब फ्लश आउट हो जाएंगे सारे पिगमेंट्स, यूरिन वुड बी अगेन इन नॉर्मल कलर. ओके, सो दैट इज व्हाई टॉकिंग टू अ पेशेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो ये था रेडिश ब्राउन हो गया या रेड हो गया, और कई बार क्लाउडी होता है एज यू हैव आस्क्ड इन द चैट बॉक्स. क्लाउडी हो गया, क्लाउडी मे बी बिकॉज ऑफ इन्फेक्शन. इट मे बी बैक्टीरियल इन्फेक्शन, इट मे बी बिकॉज ऑफ WBCs, और इट मे बी बिकॉज ऑफ एल्ब्यूमिन. इवन एल्ब्यूमिन के कारण फ्रॉथी हो जाते हैं, झागदार. कई बार मेल पेशेंट्स ऐसा बोलते हैं कि हमें यूरिन जो है ना वो बड़ा झाग जैसे, तो उसके ऊपर झाग आ गए हो पानी के ऊपर. सो दिस इज बिकॉज ऑफ द एल्ब्यूमिन विच इज कमिंग आउट. एल्ब्यूमिनूरिया जिसको बोलते हैं ना, वो हो गया. तो उसमें आप एल्ब्यूमिन का ट्रीटमेंट करोगे, बट बिफोर दैट ऑल्सो यू शुड मेक श्योर कि ऐसा कुछ है. स्मोकी यूरिन मे बी बिकॉज ऑफ इट मे बी. स्मोकी का मतलब क्या होता है? स्मोकी का मतलब है इट्स नॉट क्लियर, नॉट ट्रांसपेरेंट. इट्स समहाउ एज इफ उसके अंदर कुछ है. इट्स नॉट द डिपॉजिट बट इट इज नॉट क्लियर यूरिन. सो इट मे शो किडनी डैमेज. ठीक है, सो ये तो था कुछ कुछ कलर्स के बारे में. इसके अलावा स्मेल भी हो सकती है. सो अगर स्मेल फॉर एग्जांपल फिशी होती है, यूरिन के स्मेल अगर पेशेंट की फिशी हो रही है, फिश की जैसे स्मेल होती है ना, उस टाइप की अगर यूरिन से स्मेल आ रही है, सो इट मे बी बिकॉज ऑफ इन्फेक्शन ऑफ ई कोलाई. ये जो बड़ा फ्रिक्वेंटली देखने मिलता है. क्लाउडी एंड स्मोकी आर वेरी क्लोजली रिलेटेड टू ईच अदर. बहुत क्लोज हैं एक दूसरे के. सो आपको देखना पड़ेगा कि पेशेंट को किडनी रिलेटेड कोई एलिमेंट हो रही है, जैसे लोअर बैक या लोअर एब्डोमिनल पेन हो रहा है, या उसको इन्फेक्शंस होते रहते हैं, यूटीआई होता रहता है, कुछ इस टाइप का सिम्टम है. कुछ और क्वेश्चन से यस, पस सेल्स इन यूरिन विल ऑल्सो गाइड यू कि इन्फेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है. ये तो रिपोर्ट से पता चलेगा. पस सेल्स तो इस तरीके से यूरिन में दिखेंगे नहीं. हम बात करें उसके जो दिख रहा है, विजिबल. पेशेंट आके बताएगा कि मुझे ऐसा हो रहा है. ठीक है, सो पेशेंट ही आपको बताएगा कि वो क्लाउडी है कि स्मोकी है. वो आपको तब पता चल जाएगा जब अगर किडनी डैमेज रिलेटेड सिम्टम्स आपको ज्यादा दिख रहे हैं या इन्फेक्शन के सिम्टम्स ज्यादा दिख रहे हैं. फिशी स्मेल आ रही है तो ई कोलाई का इन्फेक्शन हो सकता है, या फ्रूटी स्मेल. ये भी बड़ा कॉमनली पेशेंट आके बताते हैं बहुत बार कि फ्रूट के जैसे मीठी मीठी स्मेल आती है यूरिन से. सो इसका कारण बहुत बार होता है एसीटोन का निकलना. एसीटोन एक टाइप का कीटोन है जो कि फ्रूट्स में मिलता है. सो इट इज फाउंड इन फ्रूट्स. सो इफ दैट कम्स आउट इन द यूरिन, स्मेल उसकी थोड़ी फ्रूटी स्मेल हो जाती है. ठीक है, सो दिस वाज वन ऑफ द पॉइंट व्हिच वी शुड डिस्कस विद द पेशेंट कि यूरिन कैसा होता है, और यूरिन के बारे में अगर कुछ पेशेंट बताता है तो आपको यू शुड नोट इट डाउन. सिमिलरली another dirty sounding but very very important, and I always tell my students and patients to give a lot of focus on this is stool. Stool jitna sunne mein dekhne mein ganda lag raha hoga na, utna hi important hai hamare acche swasthya ke liye. Hamare good health ka ek bahut bada reason aur bahut bada factor hai. Wo bolte hai na, कचरा वाला आ गया है ना. तो जो जितने स्वीपर्स हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं हमारी सोसाइटी के लिए. तो कचरा वाले तो हम हैं, बोलते हैं हम उनको हैं. कचरा हम लिए हुए खड़े हैं उसको देने के लिए, तो कचरा वाले हम हुए ना. वो तो सफाई करने वाला हुआ. तो ठीक उसी तरीके से ये जो स्टूल है ना, एक्चुअली हमारी बॉडी का सफाई करने वाला है, स्वीपर है ये. अगर ये चार दिन ना हो तो आप समझ सकते हो बॉडी की हालत क्या हो जाएगी. सो ये जो स्टूल है
इसके लिए एवरीवन शुड नोट, और नहीं पता है, जिसको पता है वो करते होंगे, और जिसको नहीं पता है आज से, आज का दिन तो खत्म हो गया, जिनको रात को होती है वो अलग बात है, अदरवाइज कल से करेंगे कि अपना स्टूल रोज देखेंगे, ठीक है, बुरा मत देखो मैं ये काउंट नहीं होता है, ये अच्छा देखो मैं काउंट होता है. सो एवरी डे चेक योर स्टूल आफ्टर पासिंग इट, बिफोर फ्लशिंग इट आउट ऑलवेज चेक इट, बिकॉज इट विल गाइड यू. लोग पूछते हैं क्या खाएं क्या नहीं खाएं, हजारों रुपए देते हैं न्यूट्रिशनिस्ट को. मैं कहती हूँ अपना स्टूल देखोगे तो आपका स्टूल ही आपको बता देगा आपको क्या खाना है और क्या नहीं खाना है, क्योंकि देयर इज नो थंब रूल, ये अच्छा है ये अच्छा नहीं है. अगर खा रहे हैं और कॉर्न पॉटी में निकल रहे हैं, कॉर्न खाया कॉर्न पॉटी में निकल गया, ये क्या बता रहा है? ये बता रहा है, क्या बता रहा है? डाइजेस्ट नहीं हुआ? नहीं, ये नहीं बता रहा है, ये बता रहा है कि आप बहुत एंग्शियस हो, एंग्जाइटी का लेवल बहुत हाई है. क्यों हाई है? क्योंकि चबाया ही नहीं, तभी तो कॉर्न निकले ना. यस, यू डिडंट च्यू इट प्रॉपरली, करेक्ट. एंड व्हाई डिडंट यू च्यू इट प्रॉपरली? बिकॉज यू वर एंग्शियस व्हाइल ईटिंग फूड. एंग्शियस का मतलब है जल्दी जल्दी खाते हो. जल्दी जल्दी कौन खाता है? जिसको एंग्जाइटी होती है. एंग्जाइटी जिसको होगी उसमें एक कॉमन बात और मिलेगी और वो है एंगर. तो जो जल्दी जल्दी खाता है ना, उसके अंदर आप देखोगे, ऑब्जर्व करके देखना, मोस्ट ऑफ द केसेस में एंगर भी ज्यादा मिलेगा, और जो धीरे धीरे खाते हैं ना उसमें एंगर भी कम मिलेगा, ठीक है. सो स्टूल में क्या निकल रहा है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है. जो स्टूल में निकल रहा है उससे आपको समझ में आ जाएगा कि एक तो एंग्जाइटी का लेवल कैसा है, दूसरा बॉडी में एब्जॉर्प्शन ठीक हो रहा है. यानी समझ लो, आई गिव यू वन मोर एग्जाम्पल. There was a lady who came to me and she said कि मेरे स्टूल में मुझे लगता है कुछ ब्लड जैसे पास हो रहा है. देखो, कभी भी पेशेंट की कही हुई बात को ना यूं का यूं नहीं मान लेना चाहिए कि उसने कह दिया कि मेरे स्टूल में ब्लड जैसे कुछ पास हो रहा है और आपने सर्च करना शुरू कर दिया ब्लड इन स्टूल का प्रोटोकॉल. यू शुड वर्क लाइक ये सुशीला कामत मैम का एक क्लास हुई थी, मुझे पता नहीं आप लोगों ने अटेंड की थी कि नहीं, डायग्नोसिस पर, ये रिपोर्ट्स पर. और उसमें उन्होंने एक पिक्चर शेयर की थी, सबसे फर्स्ट पिक्चर थी डिटेक्टिव की, और वो एकदम 100% सही बात है. यस, डिटेक्टिव की. तो उसमें उन्होंने बताया था कि आपका काम कैसा होना चाहिए पेशेंट के संग. ऐसा नहीं है उसने जो बोल दिया आपने विश्वास कर लिया. जो वो बोले ना उसके ऊपर में क्रॉस क्वेश्चन, उसके ऊपर में आपको डिटेक्टिव की तरह मैग्नीफाइंग ग्लास लगाकर बातें करनी है. तो उसने बोला कि मुझे स्टूल में ऐसा लगता है ब्लड पास हो रहा है. तो मैंने पूछा क्यों आपको ऐसा क्यों लगता है कि ब्लड पास हो रहा है. लाइक आई विल टेल यू दैट एग्जांपल आल्सो, जिसमें पेशेंट ने बोला कि ब्लड में यूरिन में ब्लड आ रहा है, जिसका मैं बता रही हूँ ना, फ्रेंड के फादर का केस था. सो अगर ये जान लूं कि उसने बोला है, फादर ने बोला है कि मेरे तो यूरिन में ब्लड आ रहा है, सो आई कुड हैव टेकन इट एज अ सिम्टम कि यूरिन में ब्लड आ रहा है, तो ब्लड का सिम्टम यूरिन इन ब्लड का प्रोटोकॉल बता देती मैं उसको. तो मैंने पूछा कि आपको क्यों लगता है कि आप यूरिन में ब्लड आ रहा है, आपको कैसे पता यूरिन में ब्लड आ रहा है, कैसे पता चलेगा आप बताओ मुझे यूरिन में ब्लड आ रहा है. मैंने बोला कि वहां से कोई ड्रॉपलेट निकल रहा है ब्लड का. द पेशेंट सेड नो, वहां पर कुछ ड्रॉप नहीं निकल रहा है. तो आई सेड कि वहां पर आपको कोई इंजरी या कोई पेन है यूरिनरी ओपनिंग पर. द पेशेंट सेड नो. तो फिर आपको कैसे पता चला कि ब्लड से यूरिन से ब्लड आ रहा है. पेशेंट सेड कि बिकॉज आई, उनकी एक हैबिट है जिसको हम लोग बड़ा इंपॉर्टेंट हैबिट भी मानते हैं, कि अपना यूरिन लेना, स्वमूत्र चिकित्सा, ठीक है. सो आई ऑलवेज टेक इट एवरी डे. एंड एम आई ऑडिबल? ओके. सो जब मैंने कलेक्ट किया तो आई फाउंड इट लिटिल रेडिश, दैट इज व्हाई आई सेड कि यूरिन में ब्लड आ रहा है. Similarly, when the patient said कि stool में blood आ रहा है, so the question is, how do you know blood आ रहा है? आपको कैसे पता चला blood आ रहा है? So she said कि उसमें कुछ reddish reddish जैसे निकल रहा है. So you should cross question. तो आपने कल क्या खाया था? तो normal food खाया था. आपने fruits में कुछ खाया था? नहीं, पपीता छोड़कर और कुछ नहीं खाया था. So at times you will see patients के stool से जब papaya निकलता है ना, तो वो reddish एक feeling देता है, if it is not absorbed properly. So I said कि ठीक है, आप ऑब्जर्व करना कि जब जब पपाया खाते हो तब तब रेडिश होता है क्या. एंड इट वॉज एब्सोल्यूटली दैट वॉज अ केस कि जब जब पपाया खाते हैं तब वो रेडिश निकलता है. क्यों? क्योंकि उसके फाइबर्स निकल रहे हैं. नाउ वॉट दीज फाइबर्स आर सजेस्टिंग? दिस इज सजेस्टिंग मैल एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड.
यानी जो खाते हैं वो शरीर में लगता नहीं है, वो निकल जाता है। और ऐसे पेशेंट्स में आप एक चीज बहुत कॉमनली, ये भी सर ने बताया था पेशेंट्स देखते हुए, कि आप देखोगे यहां से यहां तक का, यानी एल्बो से फोर आर्म रिस्ट जॉइंट तक का जो पार्ट है ना, वो ब्लैकिश दिखेगा, जैसे लगेगा कि यहाँ पर सनबर्न हो गया है। ऐसा बहुत पेशेंट्स में आप देखोगे। सो अगर इस एरिया में, फोर आर्म की एरिया में अगर आपको सनबर्न टाइप का आर्म दिखता है, विच इज नॉट गेटिंग क्लियर्ड अप विद बाय टेकिंग बाथ और अप्लाइंग क्रीम्स और ऑइंटमेंट्स, देन यू अंडरस्टैंड दैट देयर इज अ प्रॉब्लम ऑफ मैल एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड। यानी चाहे आप बादाम खाओ, चाहे आप गाजर का हलवा खाओ, या जितने भी न्यूट्रिशन वाली अच्छी अच्छी चीजें खा लो, सारी चीजें कहाँ चली जा रही है, स्टूल से बाहर हो जा रही है। यानी अच्छा खा रहे हैं लेकिन शरीर में कुछ नहीं लग रहा है, तो ऐसे केस में डाइजेशन को इम्प्रूव करना पड़ेगा। तो रूट कॉज क्या हो जाएगा, GIT, गट को मजबूत करना है, यू हैव टू वर्क ऑन गट। ठीक है, सो स्टूल इज वेरी इंपॉर्टेंट। यस, स्टूल इज वेरी इंपॉर्टेंट टू ऑब्जर्व। स्टूल विल गाइड यू कि क्या है अंदर में और क्या हो रहा है, एब्जॉर्ब हो रहा है नहीं हो रहा है, क्या हजम हो रहा है क्या हजम नहीं हो रहा है। ठीक है, सो इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। फॉर एग्जाम्पल, वन इज यू शुड नो कि कितनी देर में स्टूल पास करना चाहिए। जो हम खाना खाते हैं ना, बहुत लोगों को लगता है खाना खाने के तुरंत बाद जो मोशन पास कर रहे हैं, बहुत लोग मिलेंगे आपको खाना खाते ही मोशन पास करने जाते हैं। सो डू यू थिंक जो खाना खाते ही मोशन पास कर रहे हैं, वो खाते ही सारा स्टूल बन जा रहा है? खाते ही स्टूल नहीं बनता है, वो क्या होता है, खा तो रहे हैं, वो खाना अंदर का खाना जब गट में जाता है ना, तो अंदर जमा हुआ प्रीवियस फूड के ऊपर में फोर्स डालता है। ओके, देन द डिपॉजिटेड पीसेस एक्सक्रीटा गेट्स अ पुश एंड देन इट कम्स आउट। दैट मीन्स स्टिम्यूलस कब क्रिएट हो रहा है, जब खाना अंदर जा रहा है। गिव मी अ मोमेंट प्लीज, गिव मी अ मोमेंट। यस, सो स्टूल में भी बहुत सारी बातें। फॉर एग्जाम्पल, स्टूल का कलर, वॉट शुड बी द आइडियल कलर। वेन यू आर आस्किंग द पेशेंट दैट स्टूल कैसा हो रहा है, पेशेंट बोलेगा स्टूल ठीक हो रहा है। यूजली दिस इज वॉट वी गेट टू नो, पेशेंट इसी तरीके से आंसर देगा कि स्टूल ठीक हो रहा है। बट वॉट इज द मीनिंग ऑफ ठीक, हाउ डू यू अंडरस्टैंड एंड डिफाइन ठीक? ठीक किसको बोलते हैं? पेशेंट बोलता है कि हाँ मुझे तो ठीक हो रहा है। So every day once pass हो रहा है, हाँ once pass हो रहा है। Yes, golden brown is the ideal color. It should be the color of the stool. लेकिन patient बोलते हैं कि मुझे तो एकदम ठीक हो रहा है, दो तीन बार clear हो जाता है पूरे दिन में। आपने पूछा question, constipated है? Patient ने बोला नहीं, constipated नहीं है, लेकिन दो तीन बार, क्योंकि दो तीन बार clear हो जाता है। अगर दो तीन बार clear हो रहा है, दो तीन बार जाने के बाद clear हो रहा है, तो वो constipation ही है। Understand this. क्यों? क्योंकि जिसको एक बार में सुबह क्लियर हो जाना चाहिए था, वो दो बार तीन बार में हो रहा है। सुबह उठ के जा रहे हैं, ब्रेकफास्ट करके जा रहे हैं, आफ्टरनून में जा रहे हैं, दैट मींस देयर इज समवेयर और द अदर डिपॉजिट इनसाइड। कॉन्स्टिपेशन डज नॉट ऑलवेज मीन कि इट शुड बी हार्ड। कॉन्स्टिपेशन मीन्स जो एक बार में क्लियर नहीं हो रहा है, वो कॉन्स्टिपेशन है आपके लिए। ठीक है, सो उसमें भी GIT, फोकस ऑन GIT। सो इसके अलावा कलर, कलर शुड बी गोल्डन ब्राउन एज यू सेड, गोल्डन ब्राउन। ओडर, ओडर यूजुअली
स्टूल में होती है बिकॉज ऑफ अ केमिकल विच इज फॉर्म्ड इन द स्टूल इटसेल्फ, दैट इज कॉल्ड इंडोल. इंडोल के कारण थोड़ी सी स्मेल होती है. लेकिन जो ज्यादा कॉन्स्टिपेटेड होंगे या हाई प्रोटीन डाइट लेंगे ना या नॉन वेजिटेरियन फूड ज्यादा खाते हैं, उनमें स्टूल में आप देखोगे स्मेल थोड़ी सी ज्यादा होती है. इसके अलावा इसका जो कलर है वो कलर के अलग अलग कलर अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम्स को बताते. फॉर एग्जाम्पल इफ इट इज येल्लो एंड दैट इज कैनरी येल्लो, CANARY, कैनरी येल्लो. कैनरी येल्लो अगर होता है तो ज्यादातर मिल्क इनटेक अगर ज्यादा होता है तो कैनरी येल्लो होता है. ये कैसे समझेंगे, जैसे एकदम न्यू बॉर्न बेबीज की जो पॉटी होती है ना, दैट कलर इज येल्लो, एकदम ब्राइटिश येल्लोइश कलर बिकॉज दे आर फीडिंग ओनली ऑन मिल्क. सो दिस इज बिकॉज ऑफ हाई मिल्क. इफ इट इज डार्क ब्राउन, दिस इज बिकॉज ऑफ नॉन वेजिटेरियन फूड. इफ इट इज रेडिश ब्राउन, रेडिश ब्राउन का मतलब है रेडिश कुछ निकल रहा है उसके अंदर. नाउ आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द फाइबर्स ऑफ द फूड विच यू हैव ईटन. जैसे मैंने पपीते का एग्जांपल दिया, वो रेड नहीं है, ये रेडिश ब्राउन है, दैट मींस समवेयर ब्लड इज कमिंग आउट. सो ब्लड कहाँ से आएगा, ब्लड अगर लार्ज इंटेस्टाइन के लास्ट पार्ट से आ रहा है, दिस इज लार्ज इंटेस्टाइन एंड दिस इज द रेक्टम पार्ट. सो अगर यहां पर कहीं ब्लीडिंग हो रही है, यहां पर कोई वुंड है, तो स्टूल जो निकलेगा उसके संग में ये ब्लड भी निकलेगा. सो स्टूल विल टर्न रेडिश ब्राउन. ये याद रखने का तरीका इससे समझा रही हूँ. यस, हिमरॉइड्स हैं, पाइल्स हैं या कैंसरस ट्यूमर्स हैं यहाँ पर. सो दिस इज, दिस प्रॉब्लम इज शोइंग रेडिश ब्राउन स्टूल इज शोइंग ब्लड और प्रॉब्लम इन द लास्ट पार्ट ऑफ द गट. ठीक है, लेकिन यही ब्लड अगर स्टमक एरिया से आ रहा है, दिस इज स्टमक एरिया, बीच में स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, एंड आफ्टर दैट ये लार्ज इंटेस्टाइन में मूव करता है. सो इफ देयर इज ब्लीडिंग एनीवेयर हियर, यहां पर ब्लीडिंग हो रही है, तब जो स्टूल बनेगा, यहां से जो स्टूल बन के निकलेगा, दैट इज गोइंग थ्रू स्मॉल इंटेस्टाइन, देन पासिंग थ्रू लार्ज इंटेस्टाइन एंड देन कमिंग आउट. बाय द टाइम इट कम्स आउट इट टर्न्स इनटू ब्लैकिश, काले रंग की पॉटी हो रही है. सो काले रंग की पॉटी क्या दिखा रही है, ब्लीडिंग तो हो रही है अंदर, ऑकल्ट ऑकल्ट ब्लड लिखा हुआ रहता है, OCCULT, बट वेयर इज दैट ब्लीडिंग हैपनिंग, दिस ब्लीडिंग इज हैपनिंग इन द स्टमक एरिया. सो स्टमक या ड्यूडिनल अल्सर के केस में स्टूल बहुत बार ब्लैकिश हो जाते हैं. वहीं पर अगर लार्ज इंटेस्टाइन में अल्सर्स हैं या पाइल्स हैं तो स्टूल कैसा हो जाएगा, रेडिश हो जाएगा. ठीक है, ये याद रखने की और समझने की बात है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है. इसके अलावा देयर इज वन मोर टाइप ऑफ स्टूल व्हिच इज व्हिच यू विल फाइंड पेशेंट्स कंप्लेन अबाउट विद इज क्ले टाइप. ये अगर बच्चे हैं घर में और कभी उनको अगर जॉन्डिस हुआ है तब भी आप देखोगे क्ले की जो, हाँ, ये आयरन टैबलेट्स के संग स्टूल जो है वो ब्लैकिश होता है बिकॉज आयरन जो है वो उसको ऑक्सीडाइज कर देता है स्टूल को. अगर क्ले टाइप की पॉटी हो रही है, मिट्टी जैसी, तो मिट्टी जैसी पॉटी होने का रीजन होता है जॉन्डिस एंड मोर स्पेसिफिकली ऑब्स्ट्रक्टेड जॉन्डिस. सो व्हाट इज दिस जॉन्डिस, व्हाई दिस जॉन्डिस इज कॉजिंग क्ले टाइप स्टूल, बिकॉज जो पिगमेंट आने चाहिए थे, दिस गोल्डन ब्राउन पिगमेंट इज बिकॉज ऑफ लिवर. लिवर से निकलने वाले पिगमेंट ही स्टूल को गोल्डन ब्राउन कलर देते हैं. इफ दिस पिगमेंट्स आर नॉट कमिंग आउट देन इट रिमेन्स इन दी ब्लड, ब्लड को येलो कर देंगे और स्टूल का कलर येलो हट जाएगा, तो वो कैसा रह जाएगा, अगर स्टूल के अंदर से येलो पिगमेंट को हटा लें तो वो मिट्टी जैसा दिखेगा. सो दैट मिट्टी जैसा स्टूल इज बिकॉज ऑफ जॉन्डिस. ठीक है, सो ये भी कुछ बात थी जो याद रखनी चाहिए. इसके अलावा कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी में अगर समझ लो वॉटरी है, सो वॉटरी को हम लोग जल्दी से हम डायरिया नहीं बोलेंगे, अगर सेमी सॉलिड है तो हम इसे डायरिया बोलेंगे. अगर अगर वॉटरी है देन यूजुअली कोलेरा के सिम्टम्स होते हैं. अगर स्टूल स्लाइमी है
स्लाइमी है तो दैट मीन्स उसके संग म्यूकस निकल रहा है. दिस इज अ वेरी कॉमन डायग्नोस्टिक टूल फॉर कोलाइटिस. कोलाइटिस जिनको होती है ना, आप देखोगे स्लाइम जिसमें म्यूकस निकलता है स्टूल के अंदर से, एंड दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द कॉज फॉर मैल एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड, क्योंकि म्यूकस जो इंटेस्टाइन में इतना ज्यादा बन रहा है उसकी गैस डिसेंट्री, सो उसमें क्या होता है कि इट फॉर्म्स अ लेयर इनसाइड द लार्ज इंटेस्टाइन, इट इज नॉट लेटिंग द फूड और पार्टिकल्स एब्जॉर्ब, एब्जॉर्प्शन ही नहीं हो रहा है और सारा म्यूकस जो है स्टूल के संग निकलता है. सो क्रैम्प्स के संग पॉटी होना इज वन ऑफ द कॉमन सिम्टम ऑफ दिस प्रॉब्लम, स्लाइमी म्यूकस का. सो ये कुछ चीजें थी जो स्टूल रिलेटेड पता होनी चाहिए. स्टूल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आज से ज्यादा इंपॉर्टेंस देंगे, ठीक है. और इसके अलावा क्या बच गया, हंगर पूछेंगे. हंगर कैसी लगती है, भूख लगती है नहीं लगती है, क्योंकि हमने क्या क्या पूछ लिया. हमने पूछा पहले कि एपेटाइट कैसा है, सुबह ब्रेकफास्ट लंच डिनर के बारे में पूछा, फिर हमने थर्स्ट के बारे में पूछा, फिर हमने यूरिन के बारे में पूछा, फिर हमने स्टूल के बारे में पूछा, फिर उसके बाद में हमने यूरिन एंड स्टूल के बाद में हम टाइम ऑफ स्टूल. ओके, टाइम ऑफ स्टूल जो है यूजुअली मॉर्निंग एंड इवनिंग इज कंसिडर्ड एज द बेस्ट फॉर डेफिकेशन, क्योंकि मॉर्निंग में आपका पूरे रात के ओवरनाइट जो भी आपका फीसिस बना है वो निकल जाएगा, एंड होल डे में जो बना है वो इवनिंग में इवैक्यूएट होगा. सो दैट इज सपोज टू बी आइडियल वे ऑफ पासिंग स्टूल, बट इट डिपेंड्स, इट वेरीज, इट मे वेरी फ्रॉम पर्सन टू पर्सन. सो उसके अलावा स्लीप इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. स्टिकी स्टूल हो रहा है ना, तो स्टिकी स्टूल इज ऑल्सो नॉट अ हेल्दी टाइप ऑफ स्टूल, बिकॉज आप देखोगे बहुत बार कमोड में वो स्टिक कर जा रहा है, वो चिपक जा रहा है, ठीक है, और बहुत बार फ्लश करने के बाद भी नहीं क्लियर हो रहा है. दैट मीन्स एक फ्रेज है ना, जो चिपकेगा दांतों में वो चिपकेगा हाथों में. जो फूड खाते समय दांतों में चिपक रहा है ना, वो समझ जाना अंदर गट में भी जाके चिपक रहा है. तो जो आपके कमोड में चिपक रहा है आप सोच लो वो कितना आपके हाथों में चिपका हुआ होगा, राइट. सो अगर स्टूल पास किया और स्टिकी हुआ तो जस्ट कैलकुलेट बैक कि आपने लास्ट डे क्या खाया था, व्हाट डिड यू ईट. जो आपने खाया था ना उसको अवॉइड करना, सिंपल है. लाइफ में कैलकुलेशन इज वेरी सिंपल, ऑब्जर्व द रिजल्ट, रिजल्ट देखो कि क्या आ रहा है, जिसके कारण वो रिजल्ट आ रहा है उसको उसी के अनुसार एक्ट करो. सो लास्ट डे जो खाने के बाद आज स्टूल चिपक रहा है, रोज नहीं चिपकता है, आज चिपका था, सो उस चीज को अवॉइड करना है, क्योंकि आपके बॉडी उसको सिस्टम को नहीं ले पा रही है, ठीक है. नाउ स्लीप, आई वॉज टॉकिंग अबाउट स्लीप इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट कार्डिनल फैक्टर. हाँ, अगर डेफिकेशन में ज्यादा समय लग रहा है तो दैट मीन्स उसको स्टिम्युलस नहीं मिल रही है कहीं ना कहीं, जितना उसको देखो किसी किसी को होता है ना, दो मिनट में पॉटी हो जाती है, गए पॉटी, पॉटी हुई क्लियर करके आ गए. कई लोग होते हैं 10 मिनट 15 मिनट में भी पॉटी नहीं हो रही है, और कई लोगों को रिलैक्सेशन के लिए वॉशरूम इज द बेस्ट एरिया टू रिलैक्स, तो वहां पर किताब ले जाओ. आजकल तो मोबाइल फोन बड़ा इंपॉर्टेंट है ना, न्यूज़पेपर, तो जो भी है ये तो हमारी हैबिट्स हैं जिसको हम लोगों ने डेवलप किया है. लेकिन आइडियली द केस शुड बी कि पेट में आपके एक स्टिम्युलस रेज हुआ जिसने आपको गाइड किया कि मुझे डेफिकेशन के लिए जाना है, एंड यू वेंट देयर, यू इवैक्यूएटेड एंड यू केम बैक, दैट इज द आइडियल थिंग, ठीक है. अगर ज्यादा टाइम लग रहा है दैट मीन्स ईदर द वॉटर इनटेक इज लेस और द फाइबर्स आर लेस और द स्टिम्युलस इज लेस. That is why I always say कि constipation का कोई protocol इस तरीके से नहीं बन सकता, because constipation का protocol depend करता है आप किस age group को दे रहे हो. बहुत बार आप देखोगे patients को जिनको चाय पीकर या coffee पीने के बाद बड़ा अच्छे से potty clear होता है. क्यों होता है? Because the stimulus is lacking. Intestine में जो stimulus आनी चाहिए थी वो किसके कारण आ रही है? Caffeine के कारण आ रही है. तो जब कैफीन ली तो कैफीन ने क्या किया, वहां की नर्व्स को स्टिम्युलेट कर दिया. लार्ज इंटेस्टाइन की जो ट्रांसवर्स कोलोन एंड डिसेंडिंग कोलोन में जो नर्व्स जा रही है ना, दीज आर गिविंग द मूवमेंट इन द लार्ज इंटेस्टाइन. सो दिस मूवमेंट इज नॉट ओनली नॉट हैपनिंग स्पेशली इन द ओल्ड एज, बिकॉज दैट नर्व इज विद लेस पावर नाउ. सो व्हेन यू आर टेकिंग कैफीन दीज नर्व्स आर गेटिंग स्टिम्युलेटेड, सो दे आर स्टार्टिंग टू एक्ट. सो वंस दे स्टार्ट टू एक्ट, नाउ दिस मोशन इज स्टार्टिंग, this movement is starting.
So once this movement starts, the feces which was stuck here in the colon now starts moving ahead. यानी ऑलरेडी जमा था, कैफीन ने स्टिम्यूलस दिया, नर्व्स को एक्टिवेट किया, जिसके कारण यू आर पासिंग द मोशन. सो सी व्हाट इज द कॉज. ओके, यस, वार्म वाटर इज आल्सो वेरी गुड टू स्टिम्युलेट द मोशन. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट स्लीप. स्लीप इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. व्हाई स्लीप इज वेरी इंपॉर्टेंट? देखिए, एक ही बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है लाइफ में, पैसा कमाना और सुकून दो अलग अलग बातें. किसी को कम पैसा कमाकर भी सुकून हो सकता है और किसी को ज्यादा पैसा कमाकर भी सुकून नहीं हो. अब आप बोलोगे इसका स्लीप से क्या रिलेशन है? इससे ये रिलेशन है कि I have seen many patients, those who are working overnight, रात रात भर, खासकर न्यू जनरेशन में और खासकर जो कि कॉल सेंटर्स में काम करते हैं, वो ओवरनाइट जगते हैं और दिन में सोते हैं. सो व्हाट इज हैपनिंग टू द बायोलॉजिकल क्लॉक? बॉडी की साइकिल का क्या हो रहा है? होल कार्डिनल रिदम इज गेटिंग रिवर्स. रात को जग रहे हैं, दिन में सो रहे हैं, तो हम इसे क्या बोलेंगे? हमें क्या ऐसा बनाया गया है? हमें बनाया गया है रात को सोने के लिए, दिन में जगने के लिए. सो द सिस्टम इज नॉट वर्किंग एज इट शुड हैव वर्क. हमारी बॉडी में जो सिस्टम है, स्लीप का रीजन ही यही है कि हमारा, जिनको सेमेस्टर वन सेमेस्टर टू जिन्होंने कर रखा है, उनको पता है कि नाइट टाइम में हमारे लिवर, गॉल ब्लैडर, लंग्स ऑल आर टेकिंग रेस्ट. ट्रिपल वार्मर, ऑल आर टेकिंग रेस्ट. राइट और रॉन्ग? यस. सो योर स्पाइन नीड्स रेस्ट एट नाइट टाइम, एंड दैट इज वाई वी लाई डाउन. व्हेन वी लाई डाउन, आवर स्पाइन इज गेटिंग रिजुविनेटेड. सो व्हेन द स्पाइन इज गेटिंग रिजुविनेटेड, दैट मीन्स द होल सेंट्रल नर्वस सिस्टम इज गेटिंग रिफ्रेश्ड. आप टीवी को 24/7 चला के छोड़ो, गर्म हो जाएंगे उसके तार या नहीं हो जाएंगे? वो उसके लिए नहीं बनाया ना. सो सिमिलरली हमारी बॉडी को भी एक रेस्टिंग पीरियड चाहिए, एक रेस्टिंग पीरियड चाहिए. सो रेस्टिंग पीरियड के लिए स्लीप इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. ये हम बहुत बार भूल जाते हैं जब हम उसको डिप्राइव कर देते हैं, अपनी बॉडी को डिप्राइव कर देते हैं स्लीप से, एंड वो रेस्ट्रिक्टेड हो जाता है 4-5 hours में. इधर यू आर डूइंग अ लॉट ऑफ मेडिटेशन, योगा, प्राणायाम, तो ठीक है, आप 4-5 hours में आपने 10 घंटे की एनर्जी ले ली. बट इफ यू आर नॉट डूइंग दैट इनसफिशियंट अमाउंट, दैट स्लीप इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. क्योंकि हमारी बॉडी में फिल्ट्रेशन ऑफ थॉट्स कौन करेगा? स्लीप. ये इट्स अ डिफरेंट टॉपिक एक्चुअली, उस टॉपिक में अभी जाऊंगी नहीं, बिकॉज आपकी कॉन्शियस एंड सब कॉन्शियस माइंड के बीच में जो छलनी लगी हुई है ना, उसमें से क्या चीजें छल के नीचे आनी चाहिए और क्या ऊपर से थ्रो अवे होनी चाहिए, ये हमारी स्लीप में होता है. और इसीलिए आप देखोगे जिन लोगों को के दिमाग में क्लटर है, बहुत सारी बातें इकट्ठी हो गई हैं, बहुत सारी एंग्जाइटी, स्ट्रेस है, आप देखोगे उनकी स्लीप भी डिस्टर्ब्ड है. और वाइस वर्सा, स्लीप डिस्टर्ब्ड है इसलिए एंग्जाइटी है, या एंग्जाइटी है इसलिए स्लीप डिस्टर्ब्ड है. बट यू विल सी स्लीप इज डिस्टर्ब्ड अल्टीमेटली. And that is why that filtration is not happening. If the filtration is not happening, then जो कचरा यहाँ था ना, जो निकल जाना चाहिए था, वो यही रह गया. कचरे का मतलब है unwanted thoughts. So unwanted thoughts को हटाने के लिए sleep is very very important. कुछ patients को ऐसा होता है कि हम उन्हें सिर्फ और सिर्फ अच्छी नींद के लिए बोलते हैं, सिर्फ अच्छी नींद के लिए. अच्छी नींद अगर ले ली ना, जैसे डॉक्टर्स के पास जाओगे, जब उनके पास कोई उपाय नहीं होता है तो वो स्लीपिंग पिल्स दे देते हैं. ऐसा देखा है कई जगह पे, खाली कोई उपाय नहीं है, एंजाइटी बहुत ज्यादा है, स्लीपिंग पिल्स दे दो. क्यों? क्योंकि स्लीप्स जो है, स्लीप जो है वो आपके दिमाग को क्लटर फ्री करती है. तो अच्छी स्लीप सबके लिए इंपॉर्टेंट है. ये ना बात सुनकर बड़ी सिंपल लग रही होगी कि नींद अच्छी लेनी चाहिए, लेकिन करके देखना. जो लोग को भी लगता है ना कि हमारी एंजाइटी बहुत बढ़ रही है, वो सिर्फ अपना स्लीप को बढ़ा देना. आप ये मत सोचना कि इतनी देर तो सो रहे हैं, दिन की स्लीप को इसमें काउंट नहीं कर रही हूँ, रात की स्लीप को काउंट कर रही हूँ. अगर बहुत एंजाइटी है, बहुत स्ट्रेस है लाइफ में, तो सिर्फ नींद को बढ़ा देना, रात को जल्दी सोना और सुबह आराम तक, जब तक नींद नहीं खुले तब तक सोना. करके देखना, 2-4 दिन करके देखना और फिर बताना कैसा लगता है. ठीक है. सो दीज आर सम ऑफ द फ्यू फैक्टर्स जो हमें ध्यान में रखने चाहिए. इसके अलावा 3 बातें हर पेशेंट से पूछना. एक है डायबिटीज. डायबिटीज है क्या? प्रोटोकॉल बनाने से पहले उससे क्या फायदा होगा? उससे ये फायदा होगा कि आप सचेत हो जाओगे कि ये डायबिटिक पेशेंट है.
डायबिटिक पेशेंट के घाव या बीमारियां बहुत जल्दी ठीक नहीं होती है, ठीक है, इससे आप ये अवेयर हो जाओगे। दूसरा थायराइड है क्या, क्योंकि अगर थायराइड है तो उससे पता चल जाएगा कि पेशेंट जो है उसका मेटाबॉलिज्म ठीक है या नहीं है। आप उसका कितना भी इलाज करो लेकिन मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं है, और कहीं ना कहीं कैल्शियम एंड नर्वस सिस्टम भी अफेक्टेड होता है जिनका थायरॉयडाइटिस है। और तीसरा है ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर है या नहीं, क्योंकि अगर लो बीपी का पेशेंट है या हाई बीपी का पेशेंट है, लो बीपी अगर कम, बहुत ज्यादा कम अगर रहता है तब भी रिजल्ट मिलने में बड़ी मुश्किल होती है, और हाई बीपी वाले में एंग्जाइटी ज्यादा होती है, तो दोनों ही केस में आपको बीपी पर भी काम करना पड़ेगा। तो तीन ये कार्डिनल फैक्टर्स हैं जो हर पेशेंट से जरूर पूछने चाहिए। लास्ट बट नॉट द लीस्ट एक और क्वेश्चन पूछेंगे, कभी ऑपरेशन हुआ है क्या, कोई भी टाइप की सर्जरी हुई है, हैव यू एवर वेंट थ्रू एनी टाइप ऑफ सर्जरी, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दिस विल गाइड यू कहाँ की सर्जरी हुई है। आई विल गिव यू वन एग्जाम्पल, जैसे पेशेंट की धरन नाभि जिसको सेट करना बोलते हैं, आई होप सबको आती होगी, नहीं आती होगी तो हमारी एक अपकमिंग वर्कशॉप भी है सोलर प्लेक्सस पर। सो उसमें सोलर प्लेक्सस को सेट कैसे करना है, आपको पता है सोलर प्लेक्सस को कैसे सेट करना है, आपने नाभि सेट की हुई नहीं, सेकेंड डे की, थर्ड डे की, दो तीन बार आपने सेट कर ली, उसकी नाभि नहीं सेट हो रही है, बाद में पता चला कि उसका अम्बिलिकल हर्निया का ऑपरेशन हुआ था, या उसका गॉल ब्लैडर के ऑपरेशन के लिए उसकी लैप्रोस्कोपिक सर्जरी हुई। तो अगर इस टाइप का कोई सर्जरी जो नाभि के आसपास हुई है ना, उसकी नाभि कभी भी सेट नहीं होती, इट इज ऑलवेज डिस्टर्ब, तो कोई सर्जरी हुई है या नहीं हुई है, दिस विल गाइड यू विद अ लॉट ऑफ थिंग्स, इट विल गिव यू एन इनसाइट कि उसकी बॉडी में और क्या हो रहा है। सी सेक्शन से बहुत ज्यादा डिफरेंसेस नहीं आते हैं, बिकॉज सी सेक्शन का जो एरिया है वो काफी नीचे है, बट और डिफरेंट सर्जरी से आपको उसकी पास्ट हिस्ट्री के बारे में बहुत कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। तो इतनी सारी बातें जब पता चल गई ना, उसके बाद हमने तो डिस्कस करने में 2 घंटे लगा दिए, लेकिन इतनी सारी बातों के बाद प्रोटोकॉल के लिए हम आएंगे कि प्रोटोकॉल क्या देना है अब उसको, लेकिन आप समझ लो उसकी हिस्ट्री ज्योग्राफी आपको पता चल गई उस पेशेंट की। तो डोंट यू थिंक प्रोटोकॉल से ज्यादा इंपॉर्टेंट ये सब बातें जानने की, आपने तो ये सब बातें जानी नहीं, आपने सिंपल एक क्वेश्चन बोल दिया पीसीओडी का ट्रीटमेंट बताइए, शुड आई टेल यू द ट्रीटमेंट ऑफ पीसीओडी। आज यहाँ पे 290 इंक्लूडिंग मी आई कैन सी, लेकिन डे वन से जब से मेरा डिस्कशन शुरू हुआ है, डे वन से आई एम स्ट्रिक्टली अगेंस्ट टेलिंग एनी प्रोटोकॉल, बिकॉज मुझे लगता है कि इतने प्रोटोकॉल्स भरे हुए हैं किताबों में, सर लोगों ने, जेपी सर ने, खेमका सर ने, सबने, जीसी अग्रवाल जी ने इतना ध्यान दे रखा है किताबों में, जिसको अगर हम पढ़े तो हमारा जीवन कम है, लेकिन उन प्रोटोकॉल्स का यूज तब होगा जब आप समझोगे पेशेंट को, बिकॉज एवरी पेशेंट इज डिफरेंट फ्रॉम दी अदर, जैसे सबका स्वाद एक जैसा नहीं होता ना, वैसे सब पेशेंट भी अलग अलग हिस्ट्री के संग आएंगे। सो खाली प्रोटोकॉल से कुछ नहीं होता है, बहुत बार होता है बिना प्रोटोकॉल के पेशेंट ठीक हो जाते हैं। आई थिंक आई डिस्कस वन केस विद यू ऑल, जहां पर द लेडी केम टू मी कि आई कंसीव्ड फॉर द फर्स्ट टाइम, आई डिलीवर्ड अ नॉर्मल बेबी, माय बेबी इज नाउ 8 ईयर ओल्ड, आई वांट टू कंसीव अगेन बट दिस इज नॉट हैपनिंग, सो आई थिंक देयर इज सम प्रॉब्लम, क्योंकि अब डॉक्टर भी ट्रीटमेंट कर रहे हैं, इवन IVF की चर्चा हो रही है, बट आई एम अनेबल टू कंसीव एंड शी वॉज ट्राइंग सिंस 4 ईयर्स। तो उस केस में वॉट आई गॉट टू नो इज कि देयर इज अ लॉट ऑफ एंग्जाइटी एंड स्ट्रेस, एंड दो देर आर रेगुलर साइकिल्स, बट द प्रेशर फ्रॉम द फैमिली इज क्रिएटिंग कंटिन्यूस एंड रेकरिंग मिसकैरेजेस विद द फीमेल। सो डू यू थिंक उसका इनफर्टिलिटी का ट्रीटमेंट होगा? एब्सोल्युटली नो। इस केस में मैं ये नहीं पूछूंगी आपसे कि इनफर्टिलिटी का ट्रीटमेंट बता दो क्या करना है उसके लिए। इस केस में सिर्फ एंग्जाइटी को कम करना और उसको रिलैक्स करना। शी वॉज सो हैप्पी द डे, फर्स्ट डे व्हेन आई स्पोक टू हर, शी क्राइड अ लॉट। She said, I never thought ki I'll come to you and I will cry ever in front of everyone like this. But today I've cried like anything. She cried for almost 10-15 minutes. She was sobbing and she discussed all her problems. And next day she was so happy. She was a different person altogether. Uska face hi change ho gaya tha. Because that anxiety which was pent up inside, ki bachcha paida karna hai. Pehli ladki hai, ab ladka chahiye. Wo ladka hona ka aur... बोथ मैटरनल एंड ससुराल दोनों साइड से इतना ह्यूज प्रेशर ऑन द लेडी फॉर द सेकेंड चाइल्ड, ऐसे को आप किडनी एसेंस क्या दोगे और इनफर्टिलिटी का एंड ओवा एंड स्पर्म का क्या ट्रीटमेंट दोगे आप उसको? नॉट नीडेड एट ऑल। तो
तो प्रोटोकॉल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बट पेशेंट को समझना इज मोर इम्पॉर्टेंट देन दैट। बिना पेशेंट को समझे सिर्फ प्रोटोकॉल्स के पीछे भागना जो है ना, वो आप अंधे कुएं के पीछे भागने के बराबर है। दैट देयर इज नो यूज, एब्सोल्युटली नो यूज। इट इज लाइक यू आर स्टैंडिंग इन द फार्मास्यूटिकल कंपनी, होल कंपनी इज योर्स एंड यू डोंट नो व्हाट टू प्रिस्क्राइब एंड हाउ टू प्रिस्क्राइब टू अ पेशेंट। सो फर्स्ट अंडरस्टैंड पेशेंट क्या चाहता है, अकॉर्डिंगली यू गिव पॉइंट। सिंपल करेस्पॉन्डेंस पर दिया हुआ ट्रीटमेंट भी ना, आप देखोगे सिंपल करेस्पॉन्डेंस पर भी आपने कुछ मेथी के दाने या कुछ क्लस्टर मैग्नेट्स भी बांधे ना, वो भी बहुत अच्छा काम करते हैं इफ यू नो व्हाट द पेशेंट इज आस्किंग फॉर, उसकी जरूरत क्या चीज की। सो दिस वाज ऑल आई वांटेड टू टॉक अबाउट। आई होप अगर आप में से 10 लोग भी चेंज हो जाएं और पेशेंट अपने प्रोटोकॉल के पीछे भागने की बजाय पेशेंट को समझना शुरू कर दें, सो माई टूडे सेशन वॉज वर्थ गिविंग माई टाइम फॉर। थैंक यू सो मच एवरीवन। Friends, on behalf of every one of you, I offer heartfelt thanks and gratitude to Professor Chanchal ji for an excellent session. Good night. Thank you so much, everyone.